ਚੰਗਾ ਬੰਦਾ ਸੀ, ਮਾੜਾ ਨਹੀਂ ਸੀ ਬੰਦਾ। ਇਹ ਚੌਥੀ ਚੋਂ ਹਟਾ ਕੇ ਤੈਨੂੰ ਲਾਹੌਰ ਲੈ ਗਿਆ। ਬਚਪਨ ਕੀ ਬਾਤ ਹੈ ਕਿ ਹਮ ਬੈਠੇ ਹੋਏ ਤੇ ਇੱਕ ਬਜ਼ੁਰਗ ਆਇਆ ਸਫੈਦ ਦਾੜੀ ਵਾਲਾ, ਕੁਛ ਸੁਣਾਇਆ। ਉਸਨੇ ਜਬ ਸੁਣਾਇਆ ਤੋ ਰਫੀ ਭਾਈ ਕੋ ਬਹੁਤ ਅੱਛਾ ਲੱਗਾ। ਮੁਝੇ ਕਹਿਣੇ ਲੱਗੇ, ਰਫੀ ਭਾਈ ਜੀ ਗਿਆਨ ਬਹੁਤ ਮਜ਼ਾ ਆਇਆ, ਇਸਕੋ ਕੁਛ ਦਿਓ, ਖੈਰ ਪਾਓ। ਹਮ ਅੰਦਰ ਸੇ ਜਾ ਕੇ ਆਪਣੀ ਵਾਲਦਾ ਸੀ ਆਟਾ ਸ਼ਾਟਾ ਲਾ ਕੇ ਦੀਆ, ਬਸ ਦੇ ਦੀਆ ਤੋ ਚਲਾ। ਤੋ ਰਫੀ ਭਾਈ ਨੇ ਬੋਲਾ, ਮੇਰੇ ਕੋ ਫਿਰ ਬੁਲਾਓ, ਫਿਰ ਸੁਣੇਗੇ। ਉਹ ਬਜ਼ੁਰਗ ਕੋ ਮੈਨੇ ਆਵਾਜ਼ ਦੀ, ਉਹ ਕਹਿੰਦੇ ਬੇਟੇ ਕਿਆ ਬਾਤ ਹੈ। ਮੈਂ ਕਿਹਾ ਬਜ਼ੁਰਗ ਬਾਤ ਸੁਣੋ। ਰਫੀ ਭਾਈ ਨੇ ਬੋਲਾ, ਉਨਕੋ ਯੇ ਜੋ ਆਪਣੇ ਚੀਜ਼ ਕਹੀ ਹੈ ਇਸਕੋ ਜ਼ਰਾ ਦੁਬਾਰਾ ਮੇਰੇ ਸਾਹਮਣੇ ਕਹੇ। ਕਹਿੰਦੇ ਬੇਟੇ ਆਪਕੋ ਬਹੁਤ ਅੱਛੀ ਲੱਗੀ ਹੈ, ਕਹਿੰਦੇ ਬੜਾ ਮਜ਼ਾ ਆਇਆ, ਫਿਰ ਸੁਣਾ। ਉਸਨੇ ਉਹੀ ਚੀਜ਼ ਸੁਣਾਈ। ਜਬ ਉਸਨੇ ਸੁਣਾਈ, ਦੋ ਬੋਲ ਸੁਣਾਏ, ਰਫੀ ਭਾਈ ਨੇ ਬੋਲਾ, ਬਜ਼ੁਰਗ ਯੇ ਜੋ ਆਪਣੇ ਸੁਣਾਈ ਹੈ ਯਹੀ ਚੀਜ਼ ਮੈਂ ਆਪਕੋ ਸੁਣਾ ਦੂੰ। ਕਹਿੰਦੇ ਬੇਟੀ ਇਤਨੀ ਜਲਦੀ ਤੁਮਨੇ ਯਾਨੀ ਪਿਕਅਪ ਕੀਆ? ਕਹਿੰਦੇ ਮੈਂ ਮੈਨੂੰ ਸ਼ੌਕ ਹੈ ਤੇ ਮੈਂ ਆਪਕੋ ਸੁਣਾ ਦੇਤਾ ਹੂੰ। ਕਹਿੰਦੇ ਸੁਣਾਓ ਬੇਟੇ। ਬਹੁਤ ਖੁਸ਼ ਹੁਆ। ਉਸਨੇ ਐਸੇ ਉਸਕੇ ਜਿਸਮ ਪੇ ਬੈਗ ਪੇ ਉਸਨੇ ਹੱਥ ਰੱਖਾ। ਬੇਟੇ ਤੁਮੇਂ ਸ਼ੌਕ ਹੈ, ਤੁਹਾਰੀ ਆਵਾਜ਼ ਵੀ ਮੈਨੇ ਦੇਖ ਲਈ ਹੈ, ਲੇਕਿਨ ਇੱਕ ਬਾਤ ਮੈਂ ਆਪਕੋ ਬਤਾਊਂ, ਇੱਕ ਟਾਈਮ ਐਸਾ ਕਿ ਤੁਹਾਰਾ ਨਾਮ ਹੋਗਾ, ਇਤਨਾ ਨਾਮ ਹੋਗਾ ਕਿ ਦੁਨੀਆ ਪੇ ਛਾ ਜਾਓਗੇ, ਅੱਲਾਹ ਕੀ ਮਿਹਰਬਾਨੀ ਸੀ। ਕਹਿ ਲੱਗੇ ਬਜ਼ੁਰਗ ਮੈਂ ਤਾਂ ਮੁੰਜੇ ਤੋਂ ਅਭੀ ਆਤਾ ਨਹੀਂ ਕੁਛ। ਕਹਿ ਲੱਗੇ ਸ਼ੌਕ ਹੈ ਨਾ, ਤੁਮ ਸਿੱਖੋ ਫਿਰ ਦੇਖੋ ਕਿਆ ਬਾਤ ਹੈ। ਛੋਟੇ ਗੁਲਾਮ ਲਿਖ ਕੇ ਉਨਸੇ ਵੀ ਤਾਲੀਮ ਹਾਸਿਲ ਕੀ। ਇੱਕ ਵੈਦਰੀ ਖਾਂ ਥੇ, ਉਹ ਸਭਸੇ ਬੜੇ ਉਸਤਾਦ ਥੇ, ਉਨਸੇ ਵੀ ਥੋੜ੍ਹੀ ਤਾਲੀਮ ਲੀ। ਮੇਰੇ ਬੜੇ ਭਾਈ ਸਾਹਿਬ ਕੇ ਬਹੁਤ ਦੋਸਤ ਥੇ ਛੋਟੇ ਗੁਲਾਮ ਅਲੀ ਖਾਂ ਸਾਹਿਬ। ਕਲਕੱਤੇ ਮੇਂ ਹਮਾਰੇ ਘਰ ਆਇਆ ਕਰਤੇ ਥੇ ਔਰ ਵੋ ਵੀ ਤਾਰੀਫ ਕਰਤੇ ਥੇ ਆਪਣੇ ਸ਼ਿਸ਼ਯ ਕੀ, ਦੇਖੀਏ ਕਿ ਪੰਡਿਤ ਜੀ ਮੁਹੰਮਦ ਬਹੁਤ ਅੱਛਾ ਗਾਤਾ ਹੈ। ਔਰ ਇਸ ਜ਼ਿਆਦਾ ਕਿ ਅਗਰ ਕੋਈ ਗੁਰੂ ਕਹਿ ਰਹਾ ਹੈ ਆਪਣੇ ਸ਼ਿਸ਼ਯ ਕੇ ਲੀਏ ਤੋ ਔਰ ਕੁਛ ਚਾਹੀਏ ਨਹੀਂ। ਮੇਰੇ ਸੇ ਪਹਿਲੇ ਕੀ ਬਾਤ ਹੈ, ਥੋੜ੍ਹੀ ਸੀ ਮੁਝੇ ਇੱਦਾਂ ਥੋੜ੍ਹਾ ਸਾ ਯਾਦ ਹੈ ਮੁਝੇ ਕਿ ਹਮਾਰੇ ਲਾਹੌਰ ਮੇਂ ਹੋਤੇ ਥੇ ਮਿਊਜ਼ਿਕ ਡਾਇਰੈਕਟਰ ਕਾ ਨਾਮ ਥਾ ਫਿਰੋਜ਼ ਨਿਜ਼ਾਮੀ ਸਾਹਿਬ, ਫਿਰੋਜ਼ ਨਿਜ਼ਾਮੀ। ਤੋ ਵੋ ਬਹੁਤ ਮਾਹਿਰ ਥੇ ਕਲਾਸੀਕਲ ਕੇ, ਉਨਸੇ ਕਲਾਸੀਕਲ ਵੀ ਉਹਨਾਂ ਨੇ ਥੋੜ੍ਹਾ ਬਹੁਤ ਸਿੱਖਾ। ਔਰ ਫਿਰ ਉਹ ਮੇਰੇ ਉਸਤਾਦੋਂ ਕੇ ਉਸਤਾਦ ਬੜੇ ਗੁਲਾਮ ਅਲੀ ਖਾਨ ਸਾਹਿਬ ਔਰ ਉਸਤਾਦ ਬਰਕਤ ਅਲੀ ਖਾਨ ਸਾਹਿਬ ਉਨਕੇ ਪਾਸ ਵੀ ਜਾ ਕੇ ਉਨਕੋ ਸੁਣਤੇ ਰਹਿਤੇ ਥੇ। ਬਹਰਹਾਲ ਇਸ ਲਈ ਵੋ ਥੋੜ੍ਹੇ ਸੇ ਅਲੈਹਦਾ ਕਲਾਕਾਰ ਥੇ। ਲਾਹੌਰ ਮੇਂ ਮਹਿਫਲੇ ਬਹੁਤ ਹੋਤੀ ਥੀ ਤੋ ਯੇ ਵੀ ਆਪਣਾ ਟੈਂਟ ਲੈ ਕੇ ਚਲੇ ਗਏ, ਵਹਾਂ ਖਾਣਾ ਪਾਣਾ ਪਕਾਇਆ ਤੋ ਰਾਤ ਕੋ ਗਾਣਾ ਹੋਤਾ ਥਾ ਰੋਜ਼ਾਨਾ। ਇਤਨਾ ਉਨ੍ਹਾਂ ਨੇ ਮੁਝੇ ਬਤਾਇਆ ਥਾ ਕਿ ਇੱਕ ਵਾਰ ਸਹਿਗਲ ਸਾਹਿਬ ਆਏ ਥੇ ਵਹਾਂ ਲਾਹੌਰ ਮੇਂ ਯਾ ਕਹੀਂ ਪ੍ਰੋਗਰਾਮ ਕੇ ਲੀਏ ਆਏ ਥੇ ਔਰ ਵਹਾਂ ਇਲੈਕਟ੍ਰਿਸਿਟੀ ਚਲੀ ਗਈ ਥੀ ਤੋ ਮਾਈਕਸ ਵਗੈਰਾ ਬੰਦ ਥੇ। ਰਫੀ ਸਾਹਿਬ ਸਿਰਫ 15 ਸਾਲ ਕੇ ਥੇ ਤੋ ਉਨ੍ਹਾਂ ਸਟੇਜ ਪਰ ਗਾਇਆ ਥਾ ਗਾਣਾ ਔਰ ਬੜੀ ਜ਼ੋਰ ਸੇ ਗਾਇਆ ਥਾ ਕਿਉਂਕਿ ਮਾਈਕ ਤੋ ਥੇ ਨਹੀਂ ਤੋ ਸਾਰੇ ਲੋਗੋਂ ਨੇ ਉਸ ਉਨਕਾ ਉਨਕੀ ਆਵਾਜ਼ ਕੋ ਸਰਾਹਾ ਔਰ ਸਹਿਗਲ ਸਾਹਿਬ ਨੇ ਕਿਹਾ ਕਿ ਯੇ ਲੜਕਾ ਬਹੁਤ ਤਰੱਕੀ ਕਰੇਗਾ ਔਰ ਇਸ ਤਰ੍ਹਾਂ ਸੇ ਉਨ੍ਹਾਂ ਨੇ ਉਨਕੋ ਆਸ਼ੀਰਵਾਦ ਦਿਆ ਥਾ। ਯੇ ਬਾਤ ਯੇ ਜ਼ਿਕਰ ਉਨ੍ਹਾਂ ਨੇ ਕੀਆ ਥਾ। ਹਮਾਰਾ ਦੋਸਤ ਥਾ ਤਾਜ ਮਲਿਕ, ਸਭਸੇ ਪਹਿਲੇ ਉਸਨੇ ਅਭੀ ਕੀ ਪਿਕਚਰ ਥੀ ਵੋ ਤੋ ਜ਼ੀਨਤ ਔਰ ਰਫੀ ਭਾਈ ਕੋ ਲੈ ਗਏ, ਇਨਕਾ ਡੂਇਟ ਥਾ। ਬੋਲ ਉਨਕੇ ਕਿਆ ਥੇ? ਰਫੀ ਭਾਈ ਕੇ ਬੋਲ ਥੇ, ਤੇਰੀ ਯਾਦ ਨੇ ਆਨ ਸਤਾਇਆ। ਦੀਨ ਭਾਈ ਕੋ ਬੋਲਾ ਕਿਆ, ਅਮੀਰ ਭਾਈ ਨੇ ਮੇਰੇ ਸਾਥ ਭੇਜੋ ਬੰਬਈ ਮੇਂ, ਕੁਛ ਵਹਾਂ ਕੁਛ ਮੈਂ ਚੂੰਕੇ ਹੋਕਰ ਆਇਆ ਹੂੰ, ਵਹਾਂ ਕੀ ਇੰਡਸਟਰੀ ਬਹੁਤ ਬੜੀ ਹੈ ਤੋ ਹਮ ਕਿਸਮਤ ਅਜ਼ਮਾਤੇ ਹੈ, ਚਲਤੇ ਹੈ ਕਹਿੰਦੇ। ਦੀਨ ਭਾਈ ਨੇ ਬੋਲਾ, ਯਾਰ ਬਾਤ ਸੁਣੋ, ਹਮਾਰਾ ਵਾਲਦ ਨਹੀਂ ਜਾਣੇ ਦੇਗਾ। ਕਹਿੰਦੇ ਕਿ ਉਨਸੇ ਯਾਰ ਦੋਸਤ ਸਭ ਮੀਆਂ ਜੀ ਕੋ ਮਿਲੇਂਗੇ, ਉਸੇ ਜ਼ਰਾ ਰਿਕੁਐਸਟ ਕਰੇਂਗੇ। ਖੈਰ ਬਹਰਹਾਲ ਇਜਾਜ਼ਤ ਦੇ ਦੀ। ਹਮੀਦ ਭਾਈ ਕੋ ਰਫੀ ਭਾਈ ਕੋ ਦੀਨ ਭਾਈ ਨੇ ਬੋਲਾ ਕਿ ਹਮੀਦ ਭਾਈ ਤੁਮ ਜਾਤੇ ਹੋ ਤੋ ਫਿਰ ਇਧਰ ਕਾ ਨਾਮ ਨਹੀਂ ਲੈਣਾ, ਯਾ ਤੋ ਕੁਛ ਬਣ ਕੇ ਆਣਾ ਤੇ ਯਾ ਇਧਰ ਨਹੀਂ ਆਣਾ। ਮੁਸ਼ਕਿਲ ਜੀਣਾ ਯਹਾਂ, ਜ਼ਰਾ ਹਟ ਕੇ ਜ਼ਰਾ ਬਚ ਕੇ, ਯਹ ਬੰਬੇ ਮੇਰੀ ਜਾਨ।
रफ़ी साहब बांद्रा में जहाँ अभी रफ़ी विला है उससे पहले अलमेदा पार्क पर रहते थे, वहाँ मन्ना डे साहब और रफ़ी साहब पास पास ही रहते थे। लेकिन शुरू में जब रफ़ी साहब आए थे तो एक बहुत छोटा सा कमरा लेकर पुराने मुंबई शहर में रहते थे, पूरा मुस्लिम एरिया, उसमें वो रहा करते थे छोटी सी खोली में। जब वो तरक्की कर गए थे तब वो उन्होंने दे दिए अपने नौकर को, नौकर को दिए थे और बोल कर दिए थे कि ये घर कभी बेचना नहीं, ये इसको ऐसी गिफ्ट में देकर। ईद के जमाने मिलने आते थे वो सबसे, जब ईद होती थी तो वो ईद की नमाज के बाद मिल के जाते थे सबसे, तो आते थे अपने। रोज सुबह रियाज करने के लिए वो मरीन ड्राइव पर आया करते थे। मरीन ड्राइव पर उस समय सुरैया जी रहती थी, आवाज पड़ती थी कान में। तो एक दिन उन्होंने देखा खिड़की से कि कौन, किसकी आवाज आ रही इतनी अच्छी, तो लोगों को भेजा तो मालूम पड़ा रफ़ी साहब रियाज कर रहे हैं। तो सुरैया जी फिर गई और बोली, रफ़ी साहब आप मेरे घर के अंदर आकर रियाज किया कीजिए, मुझे बड़ा अच्छा लगेगा, आप जैसा कलाकार मेरा फ्लैट यहाँ है, आराम से आइए। तो उन्होंने पूछा कि रफ़ी साहब आप यहाँ इतनी दूर मरीन ड्राइव पर आकर क्यों गा रहे हैं। तो रफ़ी साहब बोले, देखिए ऐसा है, मैं जहाँ रहता हूँ वहाँ छोटे छोटे कमरों में सैकड़ों हजारों लोग रहते हैं, गाता हूँ तो सबको परेशानी होती है, और मेरे मोहल्ले में इतने सारे कुत्ते हैं सुबह 4:30 बजे गाना शुरू करता हूँ तो उनका भौंकना शुरू हो जाता है, तो वो न मैं गा सकता हूँ न लोग सो सकते हैं। तो इसलिए फिर मैंने सोचा कि मैं कहीं समंदर किनारे जाकर गाया करूँ, तो वहाँ कम से कम समंदर की हवा भी लगेगी, खुला आसमान भी होगा, तो वहाँ रियाज करूँ। तो उन्होंने बहुत अरसे तक सुरैया जी के घर में रियाज किया। मैं चोरी चोरी आऊं और दिल में तेरे बस जाऊं, और दिल में तेरे बस जाऊं और बन जाऊं चित चोर, तो बोलो क्या करोगे, तो बोलो क्या करोगे। मैं कह दूं तुमको चोर, तो बोलो क्या करोगी, तो बोलो क्या करोगी। रवि के बाप मेरे बाप को जानते थे। अच्छा। मम्मी टॉप की आर्टिस्ट थी, इन दोनों ने कहा कि मैं अपने बेटे को लेके जाता हूँ, वो उनकी हेल्प करेंगी। मम्मी ने कहा कि आप फिक्र मत कीजिए, मैं बताऊंगी सब म्यूजिक डायरेक्टर को बताऊंगी कि इसको सुने, समझे कि नहीं, आगे काम देना तो मालिक के हाथ में है या म्यूजिक डायरेक्टर के, मैं रिकमेंड करूंगी। मगर ये लड़का मेरी रिकमेंडेशन का मोहताज नहीं है, ये आगे निकलेगा, इसकी आवाज़ इतनी अच्छी है कि इसको लोग उठाएंगे, और मैं आपको लिख के देती हूँ कि ये 1 साल बाद मेरे साथ गाएगा, और 1 साल के बाद रफी गा रहा था। पहला पहला प्यार भर के आंखों में खुमार, जादू नगरी से आया है कोई जादूगर। अब्बा ने फिर इनको कोरस में गवाया, फिर उसके फौरन ही बाद अनमोल घड़ी मैं पहला सोलो गाना था रफी साहब का, तेरा खिलौना टूटा बालक, तेरा खिलौना टूटा बालक, तेरा खिलौना टूटा है किस्मत ने लूटा, तुझको है किस्मत ने लूटा, तेरा खिलौना टूटा। फिर उसके बाद में ये जिंदगी के मेले दुनिया में कम ना होंगे, अफसोस हम ना होंगे, ये गाना तो बहुत सुख हुआ। दुनिया है मौज दरिया, कतरे की जिंदगी क्या, दुनिया है मौज दरिया, कतरे की जिंदगी क्या। पानी में मिल के पानी, अंजाम ये के फानी, पानी में मिल के पानी, अंजाम ये के फानी, दम भर को सांस ले ले,
दम भर को सांस ले ले ये जिंदगी के मेले, दुनिया में कम न होंगे अफसोस हम न होंगे, ये जिंदगी के मेले, ये जिंदगी के मेले। बस उसके बाद फिर चलता रहा क्या, माशा ऐशा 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 माशाल्लाह। एक टाइम ऐसा आया कि वो जुगनू बनी, फिल्म जुगनू में डुएट नूर जहां जी के साथ, प्लेबैक ऑफ दिलीप कुमार साहब। बेवफाई के सिवा क्या है, मोहब्बत करके भी देखा, मोहब्बत में भी धोखा है, कभी सुख है कभी दुख है, अभी क्या था अभी क्या है। कारदार साहब के पास जब आए तो कारदार साहब के पास है रफी साहब, ज्यादातर जो मशहूर हुए इस दिल के टुकड़े हजार हुए, कोई यहाँ गिरा कोई वहाँ गिरा। आगे फिर माशाल्लाह ऐसा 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 अल्लाह ताला ने सुनी ऐसी कि दिल में छुपा के प्यार का तूफान ले चले, हम आज अपनी मौत का सामान ले चले, मौत का सामान ले चले। We are seven brothers and sisters, mm-hmm. and I'm the fourth child. And she's Yasmin. She's the sixth. Outside world used to praise him, used to like, you know, talk good about him. Obviously, I mean, in the house also, obviously, nobody talks bad about the father. But no, we never took him as a legend, or I would say, ki, oh, he's big. No. He was our father. And we treat him as a father. We treated him as a father. This is not only me, all the whole family. Itne kareeb the Zahir bhai unke ki रफी साहब गुजर गए, मुझे लगता है उसके इमीडिएटली उसके बाद ही चले गए। ही वाज अ ट्रू ऑनेस्ट मैन, ही वाज ऑनेस्ट, नॉट लाइक टुडे सेक्रेटरीज कि क्या पैसा लिया क्या पैसा जा रहा है किसके कहाँ खा रहा है, कुछ नहीं। रफी साहब ही वाज वेरी ट्रांसपेरेंट एंड ही हैड अ स्टाइल, ज़हीर भाई हैड अ स्टाइल। डैडी को अगर अपने समझो कि कोई बच्चा बदमाशी कर रहा है कुछ ऐसा कर रहा है, वो खुद नहीं कुछ बोलते थे, मम्मी को बोलते थे, बोले मम्मी बोले सुनो देखो ये बदमाशी कर रहा है। So like, you know, this is, I mean, my mom used to be in the bad books and my dad used to be like, you know, he was, main to kuch nahi kar raha. Like, you know, and he never used to shout at anybody. I've never seen my father shouting at anybody. My elder sister, she was very, very close to him. I mean, I don't think he'll ever let her work in the house, you know. Ek glass pani tak ke nahi utha ke rakhti thi, you know, he was so close to her. And the song in Neel Kamal, mm-hmm. it really came out from his heart. You know, because that was the time when she got married. बीते तेरे जीवन की घड़ियां आराम की ठंडी छांव में, कांटा भी न चुभने पाए कभी मेरी लाडली तेरे पांव में, उस द्वार से भी। मैंने रफी साहब से पहली बार जब देखा तो मैं जबलपुर में था भाभी जी के साथ, राज जी के साथ, पिक्चर दिल लगी रिलीज हुई थी, मियाँ जी कारदार मियाँ जी की पिक्चर थी, मधुवाला और गीता दोनों, और कॉन्सर्ट हुआ था जबलपुर में और रफी साहब वहाँ आए। यू नो द सॉन्ग विच ही कंसिडर्ड एट दैट टाइम टू बी वन ऑफ हिज मोस्ट ब्यूटिफुल सॉन्ग एंड मोस्ट डिफिकल्ट सॉन्ग, दिल लगी का गाना था वो, ना पूछ हुआ क्या हाल मेरा, क्या बात है, क्या देर न हो गई से, क्या बात है, ओह माय गॉड, माइंड ब्लोइंग। देखिए उनकी वजह से, रफी साहब की वजह से वो सागा मदन दादा मदन मन तर पत हरी धर चैन को आज, मन तर पत हरी धर
मन तरपत हरि दर्शन को आज, उसकी वजह से लोगों ने मालकौंस जाना। हम लोग मालकौंस गाते ही रहते हैं और उसके बाद में लोगों ने कहना शुरू किया मन तरपत हरि दर्शन को आज गा रहे हैं। बिकॉज इफ यू आर सिंगिंग राग मालकौंस देन मन तरपत यू हैव टू सिंग इज द बेस्ट डिवोशनल सॉन्ग इन दैट रागा। रफी साहब जिस तरह से सुर लगाते थे, सुर ऐसा लगता था जैसे एक गूंज जो आती थी ना आवाज में, नाद जिसको कहते हैं, वो ऐसा मैंने किसी का नहीं देखा, बहुत कम लोगों का देखा। जिस तरह से सुर में राउंडनेस आती थी ना उनकी आवाज में, nuances if you hear about his singing, which my father used to always tell me, listen to this, how he sings. At the end of the line, whoever noticed, he doesn't break suddenly. He'll blend that line and you won't know when his voice stops and the orchestra picks up. You know, it just goes one into the other. The way he used to take this line where he has to give up and the other person picks up, that was typical of Rafi. हमारा तूने न जाना, सीखा है हमने भी वादा निभाना, चाहे पास हो चाहे दूर हो, मेरे जीवन की तुम तकदीर हो। तेरे दौलत पर हम गए हो, ऐसे मैंने पूछा, आप हमें बताते हैं क्या क्या बात है, कुछ कोई तो हमीद साहब ने बात की, नहीं आपने सही पूछा, बात है। अब देखिए हमीद साहब उनसे बड़े हुए कह रहे बात है, मैंने तो फरमाया, कहते रफी साहब कह रहे हैं खयाम साहब से बोलिए मुझे कुछ बना दीजिए, एकदम शॉकिंग, मैं चुप कर गया। अब उनकी ख्वाहिश है, उनकी ख्वाहिश को ठुकराया नहीं जा सकता, तो मैंने कहा रफी साहब बहुत मुश्किल काम है ये आवाज को बदलना, तो मैंने कहा देखिए रफी साहब क्या आप भूल जाएंगे, मोहम्मद रफी आप भूल जाएंगे, आपको भूलना पड़ेगा। तो खैर यूं झुकी निगाह से कहा जी। तो ये करने के बाद फिर हमने दो उनके लिए भजन बनाए, भजन तेरे भरोसे हे नंदलाल, तेरे भरोसे हे नंदलाल कोई रो रो बाट निहारे, एंड एक गजल बनाई। अब देखिए आवाज का डिफरेंस इन्हीं में आपको पता लगेगा कि मैंने क्या उनको दिया और उन्होंने क्या लिया। गजब किया तेरे वादे पे एतबार, हो क्या तमाम रात अलामत का इंतजार किया, जिस स्टाइल को गुलों में रंग भरे वो स्टाइल है, मैं कॉपी नहीं बोलता लेकिन स्टाइल वो लिया रफी साहब वाला जो हमने लिया। ये 54 में गाने मेरे नॉन फिल्म ये रिलीज हो गए, गजलें और भजन, एंड मैजिशियन साहब का गुलों में रंग भर के आया 64 में, 10 साल का फर्क। तो उस कंपोजर ने कितना अपनाया हमारा स्टाइल, रफी साहब का स्टाइल, तब ये गजलें आ गई। उसके बाद पूरे यूनानिमसली यक जुबां होके म्यूजिक के जानने वाले, म्यूजिक के समझने वाले, हमारे जर्नलिस्ट, हमारे रेडियो वाले, ज्यादा उस वक्त रेडियो ज्यादा था, टीवी कम था, तो उन्होंने यूनानिमसली कहा वर्सेटाइल मोहम्मद रफी। चाहे कोई मुझे जंगली कहे, कहने दो जी कहता रहे, हम प्यार के तूफानों में गिरे हैं, हम क्या करें, चाहे कोई मुझे कभी कभी ये वर्सिटिलिटी ही एक नेगेटिव एस्पेक्ट हो जाती थी। मैं आपको एग्जांपल दूं कि जब अर्ली 60s में रफी साहब ने जंगली की
याहू के गाने शुरू हो गए, बार बार देखो, डाली हो वगैरह, तो कहीं ना कहीं उनके स्टाइल भी उन्होंने इवॉल्व करने की कोशिश की, बिकॉज ही वॉन्टेड टू फिट इन टू वॉट वॉज द रिक्वायरमेंट ऑफ द फिल्म एंड द सिचुएशन. तो मुझे याद है कि दो तीन बार मेरे सामने, मैं छोटा था 6-7 साल का, रफी साहब को मदन जी ने फोन पे कहा, अगर तुमने कल कोई याहू का गाना गाया हो तो तेरी रिकॉर्डिंग मैं कैंसिल कर रहा हूँ, फिर कुछ दिन बाद रखेंगे, तुम उस मूड से निकल जाओ, मेरा गाना सीरियस गाना है, मुझे इसमें वो अदायगी थोड़ी कम चाहिए. तो रफी साहब कभी कभी, लोग कहते हैं कि इतने मूड में आ जाते थे, इतनी एक्सप्रेशन देते थे कभी कभी, कि कभी कभी शायद लोगों को लगता था कि ज्यादा हो रहा है, तो उस वक्त थोड़ा कंट्रोल भी करना पड़ता था. तो वो म्यूजिक डायरेक्टर के हाथ में होता था कि कितना एक्सप्रेशन चाहिए कितना नहीं चाहिए. रफी साहब जितना एक्सप्रेशन दे सकते थे कोई सिंगर शायद नहीं दे पाता. गाना गाते वक्त एक दफा छुप के आसमान में जब उन्होंने गाना शुरू किया तो मैंने कहा रफी साहब ये शमी नहीं है. कह रहे कौन है? मैं कह रही जिंदर कुमार है गाना गा रहे. अरे साहब पर पहले दर्शन सीना मैं तो शमी समझ के कर रहे हैं, थोड़ी पीछे से शमी हूं तो स्टाइल बदल गया. कौन है जो सपनों में आया, कौन है जो दिल में समाया, लो झुक गया आसमां भी इश्क मेरा रंग लाया. He will change according to the mood. He will change according to the actor. Will change according to the situation. कि गायकी का एक ऐसा असर था कि ऐसा लगता था जैसे वो उन्हीं चीज के लिए कोई पैदा हुआ हुआ हो और युगों युगों से वो ही गाता हुआ आया हो. भजन गाया तो जैसे कोई भजन ही गाने वाला है भाई धरती पे, इसको कुछ और नहीं आता हो. इतनी ईमानदारी, इतना शत प्रतिशत होगा. रखवाले सुन दर्द भरे मेरे नाले, सुन दर्द भरे मेरे नाले. His forte in his singing was when he comes to the studio to learn the song, first question in the dance, who's singing in the picture? If Johnny Walker is singing, he will sing like how Johnny Walker would sing. सर जो तेरा चकराए या दिल डूबा जाए, आजा प्यारे पास हमारे, काहे घबराए काहे घबराए. मालिश दिल मालिश. He was one artist who was an ideal voice, expression, everything. You know, he was a complete singer. कहीं से उनको देख के ऐसा नहीं लगता था कि ये एक्टिंग एक्टिंग भी जानते होंगे, लेकिन उनके गाने में इतना एक्सप्रेशन था कि एक्टरों के लिए बहुत आसान हो जाता था अदा करना. लोग कहते कि आशा जी ने ओपी गर्ग ने ज्यादा अच्छे गाए, मैं कहूँगा रफी साहब ने ज्यादा अच्छे गाए ओपी गर्ग के गाने. यू लिसन टू ओपी गर्ग सॉन्ग इन मोहम्मद रफीज वॉइस, आपको रफी साहब ऐसे लगेंगे जैसे ओपी गर्ग साहब ही गा रहे हैं. हालांकि सिर्फ ओपी गर्ग ने, मैं तो कहूँगा कि हर एक के गाने में रफी साहब बहुत खूबसूरत सुनाई देते. बहुत शुक्रिया, बड़ी मेहरबानी मेरी जिंदगी में, हुजूर आप आए, कदम चूम लूं या के आंखें बिछा दूं, करूं क्या ये मेरी समझ में ना आए. बहुत शुक्रिया. मैंने नैयर से कहा भाई के मुझे जो साइन लाइन है एंड में उसके लिए रेपिटेशन चाहिए. मैंने कुछ सोचा नहीं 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 बोले वो बोर करेगा, बहुत रेपिटेशियस हो जाएगा, बहुत टू मच हो जाएगा, लंबा हो जाएगा. आई वॉन्ट टू बिल्ड अप टू समथिंग, वॉन्ट टू डू समथिंग. नहीं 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 बकवास नहीं नहीं अभी सब बात नहीं. ऐसा चाहता हूँ मैं कुछ करने वाला हूँ. आई वॉन्ट टू डू समथिंग इन दिस, आई वॉन्ट रेपुटेशन, वो मुझे चाहिए. उसके क्रिसेंडो बिल्डअप होगा और एक पिच पे जाएगा तो अच्छा कर देते. मैं मेजर नहीं मान रहा हूँ मैं क्या, तो मैं बोल रहा क्या तू ठहरा. मैं बोल रहा हूँ वो गए नहीं
वो यार क्या तकलीफ, क्या क्या तकलीफ हो रही है? वो करने वाला वो है, गाने वाला मैं हूँ, वो तेनों नहीं और की तकलीफ हो रही है? अरे अब यार लंबा पड़ जाएगा ये, वो यार बाद में अगर नहीं अच्छा लगा ना तो काट के फेंक देना। तो करने वाला मैं हूँ, गाने वाला मैं हूँ, कर देते हैं अंदर से exactly what it is. And I told him what to do, build it up. And he did that. And that's exactly what happened. Super. And can you imagine when Nayyar saw it? And Asha Bhosle was there in the theater. यहाँ पे हम लोग फिल्म सेंटर में जब इसका ट्रायल देखा था, and he saw the song. He picked me up, गले सीने से लगा लिया, चूमा मुझे. Wow. तारीफ करूं क्या उसकी जिसने तुम्हें बनाया, तारीफ करूं क्या उसकी जिसने तुम्हें बनाया, तारीफ करूं क्या उसकी जिसने तुम्हें बनाया, तारीफ करूं क्या उसकी जिसने बनाया। Nobody in the industry vocally has been able to interpret music the way Rafi Saab. I mean, there are certain nuances you hear in a song which you feel ke how could the man have imagined that kind of a murki or stuff, you know, which he puts into that song. यही बैठ के सर सब गाने बनते थे, अगर मतलब रिहर्सल होती थी, और उनके गानों में तो क्या था कि जो भी उठा के देखे गाना, नीलकमल को पुकारे मेरा प्यार, जिसको पुकारे मेरा प्यार, हो तुझको पुकारे मेरा प्यार, आ जा मैं तो मिटा हूँ तेरी चाह में, तुझको पुकारे मेरा प्यार। इतने सारे आर्टिस्ट को मैं, ये 55 साल मेरे को हो गया, इतना सारे आर्टिस्ट को मैंने गाते हुए देखा, उनका इसको बोलना चाहिए वॉइस मॉड्यूलेशन, वो वॉइस को जैसा चाहते थे ऐसा कर सकते थे, हाई पिच बोलो, शार्प बोलो, मेलो बोलो, बेस बोलो। You see, Rafi Saab had such great expression in his voice that it challenged the actor in me to try and, you know, perform in his voice. There was so much of depth, there's so much of feelings in his voice that, you know, when you close your eyes and just hear the lyrics and just hear the song, it meant a lot, which is not there anymore in these times. खुदा गवाह हम सब कहता है, हमको तुमसे हो गया है प्यार, क्या करे बोलो तो जी बोलो तो मर जाए, हमको तुमसे हो गया है प्यार, क्या करे। वो हमेशा वक्त से पहले आते थे रेशन के लिए, एक घंटा पहले आते थे, और फिर वो जहीर साहब जो थे इनके साले कम सेक्रेटरी, वो गाना नोट करते थे, लिखते थे। रफी साहब कभी लिखते नहीं थे, वो जहीर साहब लिखते थे, और वो मोटे फेल पेन से लिखते थे, तो रफी साहब को पढ़ने में आसानी रहे। वो कहते थे कि मैं एक रात उस गाने के साथ कम से कम रहना चाहता हूँ जो मुझे कल रिकॉर्ड करना है, और ये उनकी बड़ी अच्छी बात थी। मैंने हमेशा मार्क किया ये बात, रफी साहब खुद अपना जो इनोवेशंस थे वो ज्यादा नहीं यूज करते थे, जो म्यूजिक डायरेक्टर ने कंपोज किया वो ही डिक्टो उगाते थे। वो आते थे स्टूडेंट बन के सामने, विजार्ड के सामने बैठते थे, और जो विजार्ड ने सिखाता था बच्चे जैसे सीखते थे, उनको मालूम था मुझे ये गाना है मुश्किल है, जब तक मैं सीधे नहीं स्टूडेंट बन के गाऊँ तब तक मुझे आएगा ही नहीं गाना। इतने सिंसियरिटी से आते थे, जब अगर रफी साहब ने कहा कि 10 बजे आएंगे तो 10 बजे अंदर पहुंच ही गए, उसके बाद कहीं नहीं जाना है जब तक काम नहीं खत्म होना है। डेडिकेशन, शर्म थी, शर्म, कॉन्शियसनेस, व्हाट आई एम डूइंग इट शुड बी राइट, एटलीस्ट आई ट्राई टू बी राइट।
वो गाना जब भी रिहर्सल करते थे तो एक टेम्पो होता गाने का, उसे हाफ टेम्पो में पहले वो रिहर्सल करते थे और उसमें समझ लेते थे कि भाई यहाँ पे परदेसी यो ओ इतना ही करना है कि करना है उतना लिख लेते थे, ध्यान रखते थे, और फिर जो वर्ड पे ज़्यादा एम्फेसाइज करना है वहाँ एक नीचे दाइन डाल देते थे ताकि उसको एम्फेसाइज कर सकें। परदेसियों से ना अखियाँ मिलाना, परदेसियों से ना अखियाँ मिलाना, परदेसियों को है एक दिन जाना, परदेसियों से ना अखियाँ मिलाना। मुझे दो तीन गाने खास याद है जो हम रिकॉर्डिंग पे इस पे गए थे, ये दुनिया ये महफिल में काम की नहीं, फिल्म हीर रांझा का गाना है, बहुत चला था, बहुत लंबा गाना है और सब म्यूजिक सब साथ में रिकॉर्ड हो रहा था, म्यूजिक इसी से लंबे कुछ 8-9 मिनट का गाना, लेकिन बार बार रिकॉर्ड होता था क्योंकि अगर एक म्यूजिशियन एक गलती कर रहा है तो पूरा गाना फिर से सिंगर को गाना पड़ता था। तो रफी साहब थोड़ा थक रहे थे, थोड़ा गुस्सा भी हो रहे थे, लेकिन स्माइल करते करते, क्योंकि रफी साहब सारा टाइम स्माइल करते, उनकी सबसे बड़ी खासियत यह है। ये महफिल मेरे काम की नहीं, मेरे काम की नहीं, ये दुनिया ये महफिल मेरे काम की नहीं, मेरे काम की नहीं, ये दुनिया। खिलौना नामक एक फिल्म थी, खिलौना, इनका जो मेन सॉन्ग है तो सॉन्ग की रिकॉर्डिंग होने वाली थी, तो इससे पहले वो किधर आगरा में गए थे, ऐसे थे वो बोले, आई वॉज इन आगरा एंड आई हैड एग्जेंशन, बहुत एग्जेंशन हो गए और इनको ऐसी नींद आती थी, तो मैं बोला कि साहब आपको नींद आती है क्या, तो वो बोले कि एग्जेंशन बहुत हो गया तो क्या करेंगे हम लोग, तो आई एम नॉट ए डॉक्टर, आई कैन सजेस्ट, तो मैं ऐसा ही बोला कि हम लोग चाय पियेंगे, तो दो तीन टाइम चार पांच टाइम हमने चाय पिया और ये होने के बाद जब भी स्टूडियो आ गए उठाया मैंने इनको और थैंक यू बोले, वहाँ अंदर गए और उधर गए तो उधर के सब म्यूजिक डायरेक्टर वगैरह सब अटेंड किया, जो उनका रिकॉर्डिंग भी होने वाला था, तो अचरज की बात ऐसी थी कि He took that script और इनका नज़र इतनी अच्छी थी कि one time if he sees that script he will remember fully, ऐसे बार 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 ऐसे नहीं देख सकते, एक time ऐसे बोलेंगे देखेंगे, he used to get this idea, that we are observing, and गाना चालू हो गया, गाना चालू होने के बाद ऐसे बैठे थे, हेडफोन लगाया था, इनको नींद आ गई, आई वी वेर आउटसाइड इन बिटवीन देयर वाज ग्लास एंड वी वेर सीइंग हिम, और हम देखते थे और इनको ऐसे नींद में वो गाना गाते थे, और बाद में इन बीच में थोड़ा म्यूजिक भी है, इन बिटवीन देयर इज ट्रैक, म्यूजिक ट्रैक है, उसी टाइम इनको थोड़ी कल्पना आती थी, चुप रहते थे और बाद में फिर से बात गाना गाते थे, मीन्स और जब भी इनका खत्म हो गया तभी वो एकदम ऐसे गिर गए, मीन्स आई वॉन्ट टू से दैट ही हैड सो मच कंट्रोल। खिलौना जान कर तुम तो मेरा दिल तोड़ जाते हो, इस हाल में किसके सहारे छोड़ जाते हूं। He contributed so much to our work with his singing. I have had some very fortunate experience to have some lovely songs to have sung with him, and I think that's a blessing to me and to my career that he gave me. And his humility is world known. He was so humble.
I was a newcomer when he sang for me, and he called me to see him, and he said, "Do you want me to add anything or remove something, or how would you like me to express this line that you are saying?" And I said, "Please, sir, do whatever you want. Just do it the way you want. That will bless me a lot." He was very affectionate, you know, a very soft man, very affectionate man. And once I remember, I had gone to one of his recordings. He was, I can't remember which film or which song it was. And I was watching him from the corner, you know, seeing him singing a song. And he saw me. This is probably the first time we met professionally or whatever. And he called for me, and I can't forget, you know, he blessed me and he said, "Ke, tum bahut pyare tarike se gaate ho mere gaane. जैसे मैं लाले के लिए गाता हूँ और शमी के लिए गाता हूँ, तुम पे भी बहुत सूट करता है, लाले मैंने दिलीप साहब तुम पे भी बहुत जचता है, मेरी आवाज़ बहुत जचती है तुम पे, तो आई वाज सो थ्रिल्ड, यू नो, सो दीज वर्ड्स हैव रिमेंड विद मी, यू नो, दीज आर अनफॉरगेटेबल वर्ड्स फ्रॉम यू नो द विजडम ऑफ द ग्रेट रफी। मैं एक ऐसे संत को जानता हूँ गायकी में जो किसी और के हृदय की उद्गारों को अपने द्वारा प्रदर्शित कर पाया, परंतु इतना ईमानदारी से कर पाया और इतना ज्यादा उसमें मेरे मालिक ने रोशनी डलवा दी कि जो जिसने सोचा उससे कहीं बड़ी बात करके गया वो हर गाने में। वो सिचुएशन के साथ तो वो गाना बहुत एप्ट लगा ही, लेकिन उसके अलावा जब आप रेडियो पे, और वो भी रेडियो पे भारत भूमि में नहीं, अब वो गाने अगर भारत की धरती छोड़कर जो ज्योग्राफिकल बॉर्डर्स को पार करने के बाद यदि आप वो सारे गाने सुने, तब आप बौखला जाएंगे कि हे मेरे दाता मुझे कौन झकझोर रहा है। तो ही वॉज द सेंट जो आपको भवसागर पार करने के तरीके बता देता था, बस कानों के थ्रू वो ध्यान कराता था, कानों के थ्रू कि भाई अपना कान खोल लो, ध्यान खोल लो, मैं आया हूँ तुमको मुक्ति दे। बुलाया शेरा वालिए, मैं आया शेरा वालिए। लाहौर में इत्तेफाक की बात है कि जब हम सारे खड़े हुए थे, मैं हाजी साहब के बिल्कुल सामने आमने खड़ा हुआ था, मैं उन्हें देख रहा हूँ। जैसे कि मैं आपसे गुजारिश की कि उनका रंग ऐसा था जैसे खुरमानी होती है। इतने में क्या होता है कि देखता हूँ कि एक बड़ी लाल रंग की बड़ी शेवर गाड़ी आई है, उसमें मैडम नूर जहां भी हैं और उसमें पापा अलाउद्दीन भी है और रेडियो के कुछ लोग थे, उस वक्त टीवी नहीं था। तो मैडम नूर जहां ने उतरते सार ही बड़े एक अंदाज में कहा कि मेरा वीर आया, पंजाबी में कहा कि मेरा भाई आया, मेरा वीर आया। उन्हें बस अपने वो बाजुओं में लिया, इसके बाद गाड़ी में बिठाया और शाहनूर ले गए। मैंने एक प्रोग्राम प्रोड्यूस किया था, रफ़ी साहब का ट्रिब्यूट था वो। जब मैंने नए सिंगर्स को कॉल किया और उनसे कहा गया कि आप रफ़ी साहब के गाने सुनाइए, तो मुझे ये सुन के बहुत खुशी हुई कि जो नए सिंगर्स हैं, न्यू जनरेशन है, वो रफ़ी साहब को बहुत शौक़ और बहुत प्यार से गाते हैं। और आई वाज सरप्राइज्ड क्योंकि आजकल बहुत न्यू म्यूज़िक, फ्यूजन म्यूज़िक का दौर है और लोग पॉपुलर म्यूज़िक यहाँ पे यंगर जनरेशन ज़्यादा पसंद करती है, लेकिन हमारे यहाँ जो न्यू टैलेंट है वो लोग रफ़ी साहब को एक उस्ताद, एक टीचर, एक इंस्टीट्यूट के तौर पे एक्सेप्ट करते हैं और उनको फॉलो करते हैं। मेरे ख्याल से रफ़ी साहब बादशाह हैं फील के मामले में। रफ़ी साहब जैसी फील आज तक ना किसी की हुई है, मुझे नहीं लगता किसी की हो पाएगी। दैट्स व्हाई मैं रफ़ी साहब के गाने को प्रिफर करता हूँ, उनके गाने गाता हूँ। मैं चाहता हूँ कि वैसे ही गाऊँ, और क्यों गाऊँ उसकी वजह यह है कि उनके एक्सप्रेशन, उनके फेड इन फेड आउट, उनकी फीलिंग्स, उनकी डिलीवरी, हर चीज बहुत कमाल थी। आज मौसम बड़ा बेईमान है, बड़ा बेईमान है आज मौसम, हो आज मौसम बड़ा बेईमान है, मौसम। आप दुनिया में किसी कोने में जाइए, हम तो पूरा वर्ल्ड घूमते हैं, जिस कोने में जाइए कोई जात पर धर्म की बात नहीं, उस आदमी का चाहने वाला इतना आप सोच भी नहीं सकते। एक बार की बात है कि हम लोग जा रहे थे
केरल हम लोग जा रहे थे, यहाँ से हम लोग बैंगलोर गए, बैंगलोर से हम लोग बाइक कार जाने वाले थे, और हमारी ही फ्लाइट में हेमा मालिनी, नवीन निश्चल, रेखा, धर्मेंद्र, शत्रुघ्न सिन्हा, ये सारे बड़े टॉप स्टार्स हमारी ही फ्लाइट में थे। और मैंने वहां पर ये देखा कि लोग जो है इनको किसी ने नहीं देखा, लेकिन सारी की सारी पब्लिक जो थी, रफी साहब आ रहे पता चल जाता था लोगों को, तो सारे के सारे रफी साहब के पीछे भाग रहे थे। छुप गए सारे नजारे, ओए क्या बात हो गई, तूने काजल लगाया दिन में रात हो गई, तूने काजल लगाया दिन में रात हो गई। ये ऑल इंडिया रेडियो है यहाँ पर, मरीन लाइन्स पर। So they were coming down, both of them. And the pair को recording थी रफी साहब की वहाँ पर, and they were both coming down. And by then my father had come to college, you know, I started attending college. So some other college students recognized, I think this is Mohammed Rafi, that singer. So they said yeah yeah yeah. So they all came there with their books, you know, school books, came to take the autograph. रफी साहब autograph, रफी साहब autograph. तो रफी साहब बड़े प्यार से मेरे डायरेक्ट मंदिर की कहते हैं, तो मैंने कहा भाई थोड़ा दस्तखत मांग रहे हैं, थोड़ा ऑटोग्राफ। अच्छा, तो उन्होंने ना पेन दे दिया था रफी साहब के हाथ में, तो रफी साहब ने वो पेन लिया, उसको ऐसे दुआ दी, बोला चल तू ही साइन कर दे। तो माय फादर इज़ टू साइन मोहम्मद रफी, मोहम्मद रफी, मोहम्मद रफी। ये गाना जब रिकॉर्ड हुआ ना, तो मेरी रेंज तो है जरा कम है और उनकी आवाज ज्यादा है, मतलब तो मैंने कहा रफी साहब थोड़ा उसको कम कर लूं, हाँ हाँ कोई बात नहीं, तो कम कर लिया, तो भी कुछ भी नहीं बोले। और कभी किसी की तरह बस यूं हम गाते रहते थे, और कभी आँख उठा के नहीं देखा, बस यूं करते रहते थे। गाना पसंद आया ना, बस कभी भी नहीं, इस कदर शराफत में मैं आपको क्या बताऊं कि मैंने तो नहीं देखा। मुझको अपने गले लगा लो, है मेरे हमराही, तुमको क्या बतलाऊं मैं कि तुमसे कितना प्यार है। रफी साहब की एक बात खास थी कि बड़े बहुत शरीफ आदमी, उनके गाने की खास बात थी कि उनकी आवाज बहुत ही सुंदर स्वच्छ आवाज थी, जो मंदिर से लेके तार सब तक जहाँ उनको आप ले जाए वहाँ ऊंचे जाते थे। He was a God-fearing person. He used to believe in that. Whenever person used to come to a recording studio and used to praise that, ye wah Rafi sahab apne kya gaya, so he used to say no. He was like, you know, in such a manner, he never used to say anything. He used to just react. It was not him. It's not me. मैंने एक चीज महसूस हमेशा की है, ये इंसान की अपनी अपनी फीलिंग्स होती हैं। मेरी फीलिंग्स ये थी कि जब जब रफी साहब स्टूडियो में आते थे, मुझे लगता था कि उनके साथ कोई आ रहा पीछे। अच्छा। ये मुझे हमेशा लगा, ये क्यों लगा ये मैं आज तक नहीं बता सकता, लेकिन मुझे हमेशा लगा कि जब रफी साहब आते थे कोई कुछ उनके पीछे आता था, क्या आता था ये मुझे पता, लेकिन हो सकता है ये सिर्फ मेरी फीलिंग हो, क्योंकि मैं उनको बहुत प्यार करता था। आदमी मुसाफिर है, आता है जाता है, आते जाते रस्ते में यादें छोड़ जाता है। तो रूहानियत उनकी आवाज में एक रूह, ऐसा लगता था कि ये तो कोई रूहानी, कोई ऊपर से, वो अवतारी थे, वो तो अवतारी थे। मुझे तो लगता है कि वो
वो अल्लाह ने उनको गाने के लिए ही भेजा था. Whenever I listen to Rafi Saab, I always feel, you know, कि ये खुदा की आवाज होगी. रात को रफी साहब का एक गाना सुनता हूँ ना, मैं शांत नींद लग जाती मुझे. आपका इतनी पावर किसमें हो सकती है जिसमें कुदरती कोई दैवी शक्ति हो कि वो आपको गाना हंसा भी सकता है, आपको रुला भी सकता है, आपको डांस भी करवा सकता है. आप रो रहे हैं तो आपको हंसा सकता है, आप हंस रहे हैं तो आपको रुला सकता है. ये कौन कर सकता है? तो ये क्वालिटी ये इन प्लेबैक एक चंद चार पांच प्लेबैक सिंगर्स में थी. और रफी साहब मैं कहता हूँ सबसे ऊपर थे. मैं क्यों? क्योंकि आप उनके हर गाने में देखिए ना, एक डिवाइन वो एक टच था. मतलब लग नहीं रहा था कि एक इंसान गा रहा है. ये मैं अपनी बात कर रहा हूं. उनके कोई भी एक एक सुर भी लग रहा है कि वो गाते हुए उनका कनेक्शन डायरेक्ट ऊपर वाले से हो रहा है. अच्छा गाना गाना, हर किस्म के गाना गाना और एकदम दिल से गाना, तबीयत से गाना, वो डेडिकेशन, वो ऑनेस्टी, वो हार्डवर्क, प्रोड्यूसर के दुख दर्द को समझना, डायरेक्टर को समझना, म्यूजिक डायरेक्टर के दुख दर्द को समझना, राइटर के दुख दर्द को समझना, लोगों से प्यार करना, ये भगवान फरिश्ता नहीं तो और क्या है. मोहम्मद रफी साहब के लिए यही कहा जा सकता है कि डाउन टू द अर्थ, नहीं अर्थ के नीचे ही घुस जाते थे. और मैं पहले यूं तौबा कर लेता हूं कि मुझे एक ही बार साबिका हुआ और वो इतने झुक के उन्होंने हमें नमस्कार किया कि हम ऐसा लगा कि हम क्या है, हम तो पानी में गिर गए. इतना बड़ा आदमी और इतना झुक जाए. तो वहां से हमने जाना कि इज ए ग्रेट मैन. गाने में तो जान ही लिया था, मगर जिसको वृत्ति कहते हैं, स्वभाव कहते हैं, लाजवाब. दैट्स व्हाई ही वाज अ ग्रेट सिंगर. बोलते थे रफी साहब कि महेंद्र क्या भरोसा मेरा, आज मोहम्मद रफी करते हैं लोग, कल को मैं उठूं और मेरी आवाज मेरे साथ मेरा साथ ना दे तो क्या ये कहेगा मोहम्मद रफी पर, कौन याद करेगा मोहम्मद रफी को. तो डैडी कहते पाजी आप ऐसा क्यों बोलते हैं? कहते नहीं ये फैक्ट है और ये आवाज जो दी हुई है उसकी दी हुई है. कहते हमारा हक नहीं है इसके ऊपर. अगर हक से आदमी ठीक होता तो हर एक को रियाज करके कितने मोहम्मद रफी बन जाते हैं यहाँ पर, कितने महेंद्र कपूर बन सकते थे यहाँ पर, कितने लता मंगेशकर बन सकते, कोई उनके नकल जी आ सकते हैं लेकिन वैसा बन नहीं सकता. यू कैन नॉट हैव अनदर लाइक दैट. ये तो उसकी रहमत, उसका करम, तुम्हारी मेहनत, दिस इज व्हाट दे शुड से. आई हैव नॉट हर्ड रफी साहब स्पीक इल ऑफ एनीबॉडी. नॉट वन पर्सन इज टॉकिंग टू मी. एवरीथिंग होल इंडस्ट्री वी बीच अबाउट ईच अदर ना बिहाइंड द बैक. But 18 years he was here next to me and quite close. No? Not once I didn't talk against anybody. No? Not bitching about anybody at all. No? He was like a gem. No? Absolutely. You know? Like we can call it what? Like a saint of music. You know? Except music, he didn't know much anything about else also. एक चीज उनके बाद खास रही है कि उन्हें लाइफ में कभी भी लिया नहीं किसी से, सबको दिया है. ये तो मैं हमेशा उनके लिए, ये मतलब आज कंपोजर भी हैं, कोई भी कंपोजर है जो गाना कंपोज करता है उसका उसमें जो चार चांद लगा देते हैं वो जो गिफ्ट और उनका आशीर्वाद और वो गाना, उनकी आवाज़ जो हमको मिल जाती है वो हमारे लिए समझिए एक बहुत बड़ी सौगात. प्रोजेक्टिंग हिमसेल्फ ओवर एनीबॉडी एल्स, ही ऑलवेज हैड द अमाउंट ऑफ ह्यूमिलिटी दैट ही हैड इज समथिंग अनदर ह्यूमन बीइंग एट हिज लेवल कैन नॉट पोजेस. मैंने उनको बात की कि भाईजान बात यह है, भाई तो हम सके भाई, लेकिन बात यह है कि जब आप सुर लगाते हैं ना, जैसे वर्मा ना किसी के अंदर यानी कर कर जाता है ऐसे, ऐसी आवाज़ खुदा की कसम मैंने कहा जो तो आपने मना दी कि थ्रू आउट क्वाली हुई है ये इश्क इश्क है, उसमें आपने दरबारी की आवाज़ लगाई है, दुनिया सो गई सारी. कहने लगा यहाँ से मैं बात करता हूँ, कहने लगा मुझे जैसे सुर लगाना नहीं आता. मैं कह सुर लगाना नहीं आता? कहता है मैं अभी सीखता हूँ, ये जो म्यूजिक डायरेक्टर हैं मुझे बताते हैं मैं सीख रहा हूँ. हाय हाय कैसी बात है. अपने आप को उसने ये नहीं कहा, यहाँ तो ये है एक गाना हिट हुआ तो मैं मोहम्मद रफी बन गया. एक्चुअली रफी साहब बहुत शौक थे, शरारती थे बहुत, लेकिन वो चीज़ उनकी पब्लिक के सामने नहीं आ पाई क्योंकि पब्लिक के सामने बहुत सीधे साधे शांत रहते थे, लेकिन
आज जब बिल्कुल क्लोज सर्कल में रफी साहब मस्ती भी करते थे। मुझे दुनिया वालों शराब न समझो, मैं पीता नहीं हूँ, पिलाई गई है। जहाँ बेखुदी में कदम लड़खड़ाए वो राह मुझको दिखाई गई है। हाँ साईं बाबा बोलो, Which Till Date is a very popular song, and what was really, really amazing about him that in spite of being at the pinnacle of success, you know, he was such a down-to-earth person, and you could barely hear him even talk. He talked so softly, and then of course, being a novice, I ran out of the cabin where we were singing, you know, because I wanted to just make sure, like, I mean, a person who's singing so softly on the mic, how would he be sounding on the microphone, like inside? And I was shocked because he sounded like a lion. His voice was, you know, everywhere, and that showed his professionalism and how well he modulated his voice. जब मैं मिला उनसे तो उनका आशीर्वाद दिया, मैंने पैर छुआ, बोला रफी साहब अब मैं पता नहीं गा पाऊंगा कि नहीं आपके साथ आज, क्योंकि मुझे जितनी खुशी हो रही है उतना ही मैं नर्वस भी। तो रफी साहब मुझे देखे और बोले कि मैं भी आपकी तरह आया था मुंबई और मैं भी कोर्स में गाना स्टार्ट किया था, तो आपको तो अल्लाह ने डायरेक्ट दो लाइन गाने का मौका दिया, दी तो कमाल की बात है, और आप दिल से गाइए, मुझे लगता है कि आप बहुत अच्छा गाओ, और मेरी दुआएं हैं आपके साथ। मैं अपने आप को बहुत भाग्यशाली, I had the privilege of working with रफी साहब, मोहम्मद रफी साहब के साथ मैंने कुछ 10-12 गाने गाए उनके साथ। ये मेरे जनरेशन में उतने सिंगर्स उनके साथ एक ऐसे इंसान थे जो मैं हर आजकल हर नौजवान को मैं ये बोलता हूँ, ऐसा इंसान बनो रफी साहब जैसा। वॉइस काफी लोग गाना गाते हैं लेकिन इंसान ऐसा नहीं होते। मोहम्मद रफी इज अ वन एंड ओनली। आसमान से आया फरिश्ता, गाना तो सुना और चक्कर खा गया कि कुछ ऐसी जगह जो मैंने नहीं सोची थी वो रवि साहब ने दी। मैं रवि साहब के पास गया, और मैंने पूछा कि मैं तो था नहीं वहां पर, ये आपने कैसे सोच लिया कि मैं ऐसा चाहता हूं कि आप यहाँ पर ये ऐसा करें। ओ यार पापा, मैंने सोचा कि ये गाना किसका है जी, इवनिंग इन पैरिस में कौन गा रहा है जी, कुछ है जी, शमी कपूर है, तो शमी कपूर गा रहा। मैंने सोचा कि ओ शमी कपूर का एकदम का अच्छा मार रहा है, एक दिन रफी साहब रात को करीब 11 बजे मेरे घर आ गए, इतने सारे गिफ्ट लेके आए, कहता बहुत मुबारक भाई,
तो मैंने कहा रफी साहब क्या किस खुशी में? बोले मियाँ मैं अमेरिका में शो में गया था और वहाँ की सारी पब्लिक चीख रही है कि गाना सुनाइए तेरी गलियों में रखे कदम आज के बाद, और मेरे पास गाना नहीं, उसके नोटेशन नहीं, मेरे कुछ याद नहीं, ट्यून भी भूल गया मैं। तो पब्लिक माने नहीं तो उन्होंने फिर अपने सेक्रेटरी को बोला कहीं से जाके, ये वो छोटी डिस्क आती थी पहले, उन्होंने मंगवाया, उसको सुना, रिहर्सल किया एंड ही सैंग दैट सॉन्ग एंड क्या जबरदस्त पब्लिक ने स्टैंडिंग ओवेशन दिया उस गाने की, तो आके जो तारीफ किया एंड इट वॉज रियली टचिंग सिचुएशन। रखेंगे कदम आज के बाद, तेरे मिलने को न आएंगे सनम आज के बाद तेरी गलियों में। वो नाइट शो था, मैं अपनी फैमिली के साथ गया, तो रवि साहब अपनी फैमिली के साथ भी आए थे, तो देखा कि वो आइसक्रीम खा रहे हैं इंटरवल में, तो मैंने कहा सोचा था कि ये एक सिंगर है, वो अपनी आवाज का इतना वो हो जाता कि मैं ये खाऊं ये नहीं खाऊं या यू नो ठंडी चीज नहीं हो, मैंने कहा कि आइसक्रीम खा रहे थे इंटरवल में, तो मैं देखा तो मैं कहा कि अभी कैसे कहूँ कि जो आदमी आइसक्रीम लेके आइसक्रीम खा रहा उसको जाके कहूँ हेलो अच्छा अच्छा है इनका, तो मुझे देखे कहने आ जाओ, तो मैं गया भाई इनके लिए भी एक आइसक्रीम दो, मैंने कहा रफी साहब आइसक्रीम यही तो मेरा फेवरेट है, आई लव आइसक्रीम, तो मतलब ये मुझे समझ में नहीं आया कि एक इंसान जो है इतनी अच्छी आवाज और कोई परहेज नहीं। रफी साहब वाज वेरी फॉन्ड ऑफ माय ग्रैंडपेरेंट्स, जब फैमिली रिलेशंस हो गए ना तो उन्होंने फोन करना, मैं इधर रफी साहब ने बीजी कर रहे हैं तो बोला मेरी बात करा, तो ही यूज्ड टू टॉक टू माय ग्रैंडपेरेंट्स। बीजी ने कहा हाँ जी रफी साहब, बोला जी पूड़ी छोले खाने दिल कर रहे, लस्सी पीने दिल कर रहे, हम आ जाए, बोरे कमाल है निकी और आप आओ मैं तैयार रखती हूँ, कितने बजे आओगे बताओ, बोला आप जोट है, उन्होंने दोपहर के वक्त अमीर भाई ने रफी साहब ने आ जाना पूड़ी लस्सी और छोले वगैरह, क्योंकि मैं ग्रैंड मदर वॉज अ लवली कुक, तो उन्होंने आना दोनों भाइयों ने अमीर भाई ने और रफी साहब ने, तो हॉल रूम में बिठाना उनको पहले डायरेक्ट कि आ जाओ भाई आप बैठो, मैं बीजी को बोलता हूँ, तो बीजी ने कढ़ाई बनानी होती मतलब यू नो लस्सी होती, नमस्ते रफी साहब रफी साहब नमस्ते, तो माई ग्रैंड पेरेंट्स बोथ वुड कम एंड बस खाना आ रहा है आपके लिए गरम गरम, बोला हाँ जी हाँ जी, तो हमीद भाई टू से रफी ओ यार हम ऐसे खाएंगे, हम इतने बेअदबी हैं, जस्ट इमेजिन ना, यूज टू कॉल माई ग्रैंड पेरेंट्स, उनको सोफा पे बिठा देते, नीचे चटाई बिछती थी, रफी साहब सिट ऑन द फ्लोर विद द हारमोनियम एंड से बताओ बीजी कौन सा भजन सुनेंगे आप, मैं आपको भजन सुनाऊंगा, तो हमीद भाई से रफी बेटा दुआ ले इनसे, इनसे पहले ब्लेसिंग्स ले, इन्होंने इन्होंने तुझे बुलाया है तू खाएगा पिएगा इधर सब कुछ, पहले इनकी ब्लेसिंग्स ले, तो ही यूज्ड टू सिट डाउन यूज्ड टू सिंग फॉर माय एवरीथिंग एंड गाना ऐसा ऑल आर क्राइंग, माय ग्रैंडफादर इज क्राइंग, माय ग्रैंडमदर इज क्राइंग, ही हैड अ वॉइस व्हिच वाज समथिंग एल्स, आई कैन नॉट इवन डिस्क्राइब इट, दैट्स व्हाट माय फादर यूज्ड टू से। चौदहवीं का चांद हो या आफताब हो, जो भी हो तुम खुदा की कसम लाजवाब हो। चौदहवीं का चांद हो। अगर उन्होंने मुझे देख लिया रिकॉर्डिंग में और उन्होंने देख लिया भूपेंद्र सिंह जी को रिकॉर्डिंग में, तो उनका ये काम होता था कि वो गाना गाते गाते अपने सेक्रेटरी को बुलाते थे जो उनका साला था, जहीर को जहीर, उत्तम भी है गुप्पी भी है, चले जाओ या ड्राइवर भेज दो, तो हमको पता होता था कि आज रफी साहब आए हैं तो हमारी दावत है। तो दावतें खास ये होती थी कि वो ड्राइवर को भेजते थे, ड्राइवर जाके वहां से मालपुए और हलवा और पूड़िया ये लेके आता था और हम तीनों बैठ के खाते थे, उसमें चौथा आदमी कोई नहीं होता। वो ऑर्गेनाइजर को पहले बोलते थे देखो ये मेरे म्यूजिशियंस है, ये जब तक ठीक से नहीं काम करेंगे मैं कुछ नहीं हूँ, इनका बगैर मैं जीरो हूँ, तो आप मेरा फिक्र करना छोड़ दीजिए, म्यूजिशियन लोग को जरा
ध्यान दीजिए, इनके बराबर रहने का जगह बराबर है या नहीं, इनकी खाने पीने की कोई तकलीफ नहीं होना चाहिए, और जब तक अपना खाना हम लोग नहीं खाते तो वो खाना नहीं खाते थे। We were in Madras that time, na? We were there for Chitragupta's recording. Mm-hmm. And that Rafi Saab was singing. Rafi Saab was there, and in the morning, something went wrong. His brother, with whom he was staying, na? He told him, Rafi Saab, try this. Rasam is very good. Rasam is very popular there. He drank Rasam, and in the morning, his voice was gone. So he felt so bad. He came to the studio, apologized to all the musicians. He says, first time in my life, my gana cancel hua mere liye. मुझे माफ कर देना। अरे ऐसे रफी साहब क्या हो गया, इसमें एक दिन कैंसिल हो गया था। बड़े बड़े आर्टिस्ट लोग तो एवरी मंडे कैंसिल करते ना। एक बंजारा गाए जीवन के गीत सुनाए, हम सब जीने वालों को जीने की राह बताए। एक बंजारा गाए ओ, ओ, ओ। उनके पहनने का शौक कारण ये था कि जब कभी हिज का जमाना आता था तो नवी दुकान पे आते थे, बैठते थे और चाय पीते थे, और ये कहते थे कि भाई मेरे लिए मोजी नोड़ा को दे दो भाई। तो मैं छह पैसे उनके लिए खास मोजी जरी के काम की चांदी की बगा दिया करता था। तो वो नमाज पढ़ने जाते थे तो उनका लिबास था वाइट शेरवानी जरी की, वाइट मोजड़ी और चूड़ीदार पजामा और वाइट टोपी। वो गोल्ड का हाथ में एंड दिल्ली से वो गोल्डन पैर में वो चप्पल ऐसा पीछे से मोजरी टाइप का, ऐसा इतना स्मार्ट वो आदमी था। देखने में छोटा थोड़ा फैट, लेकिन जब वो जाते थे ना उसका एक अलग ही वो था पर्सनालिटी। वो ऑलमोस्ट हर साल जब वो बाहर जाते थे लंदन स्पेशली या उनकी तो एक गाड़ी थी अपना शेवरलेट इम्पाला ब्लू कलर की, वो जमाने में सबके पास शेवरलेट होता था, प्लस उनके पास दो फियाट गाड़ी और थी जो घर के काम में यूज होता था। तो हर साल जाके उन्होंने गाड़ी का कलर लेके आते थे और हर साल गाड़ी नया कलर चेंज होता था। एंड दोस कलर वर वेरी पिक्यूलियर कलर, वो आपको दूर से भी पता लगता तो ये रफी साहब का गाड़ी है। कलर लाइक पिंक, लाइक लाइट ग्रीन, जो सब मोस्टली नॉर्मल मतलब फियाट गाड़ी में नहीं देखा जाता, वो ऐसी कलर उधर से इम्पोर्टेड कलर लेके आते थे और हर साल गाड़ी का कलर चेंज करवाते थे और हम लोग को दूर से देख के पता लगता तो ये जो फियाट है सामने वो रफी साहब का फियाट है। बट ही वाज ऑलवेज वेरी फ्लैम्बॉयंट व्हेन ही ड्रेस्ड ऑन द स्टेज एंड ऑल, एंड आई स्टिल रिमेंबर दैट व्हेन शंकर जी कृष्ण स्टार्टेड देयर पार्ट ऑफ द शो, रफी साहब वाज इनवाइटेड ऑन द स्टेज एंड ही केम, द फर्स्ट सॉन्ग ही सैंग वाज बदन पे सितारे हुए, बदन पे सितारे लपेटे हुए जाने तमन्ना कहां जाने। तो आई स्टिल रिमेंबर that it was, I think, either Sharmila Tagore or Vijayanti Mala, who was the heroine of the film. It was a planned entry, but she would come on the stage at some point, and Rafi Saab would sing to her. So I still remember that when she walked onto the stage, you know, Rafi Saab could whistle, and he was so pompous, he was so flamboyant, he's such an extrovert, that one could not ever believe that Rafi always, you know, lived in a shell. Could really sort of express himself so very openly and so very loud. But that was him. And that's the reason why he made such a fantastic play, I think. Because when he wanted to get into that mood, he could get into that mood so very easily. हाय मेरे पैरों में, हाय मेरे पैरों में घुंघरू बंधा दे तो फिर मेरी चाल देख ले, मेरे पैरों में घुंघरू बंधा दे तो फिर मेरी चाल देख ले। सरा जम के भैया मोहे लाली जुनर, मोहे लाली जुनर या उड़ा दे तो फिर मेरी चाल देख ले, मेरे पैरों में घुंघरू बंधा दे तो फिर मेरी चाल देख ले। He was a performer. He had two sides to his character. The moment he went on the stage or before the mic, he used to change himself. Then he was not Mohammed Rafi. The shy person. He बिल्कुल आस्ते से बात करेंगे। But he was mischievous at the recordings also. बहुत नाराज होते थे तो आस्ते से आधी गाली दे देते। आधी सी गाली, पूरी गाली नहीं देते। आदि बोल के इसकी बोल के रुक जाते थे, तब हम समझता है क्या बोलना चाहते हो। तो यूज दैट का मेरे पास। I couldn't believe that what my father, what he's in the house, he was
some different person on the stage, very lively. Everybody, the public, the audience is to enjoy. And I just saw in America, people like jumping on the stage and dancing on the fast songs and all. It was very nice for me, like. आज कल तेरे मेरे प्यार के चर्चे हर जबान पर सबको मालूम है और सबको खबर हो गई आज कल तेरे मेरे प्यार के चर्चे हर जबान पर सबको मालूम है और सबको खबर हो गई Rafi Saab was a simple person, didn't get involved in too many of these meetings. And Lata Ji was suggested by all the other singers, all these big names, to fight for the cause of royalty. Because they had realized, these singers, ki gaane, unki contribution itni zyada thi un gaano mein, ki unko to kuch milta hi nahi tha. 600 rupay, 1000 rupay gaana gaake unhe chale gaye. तो लता जी ने फिर ये क्रूसेड शुरू किया पूरे सिंगिंग कॉम के लिए कि सिंगर को रॉयल्टी मिलनी चाहिए अब रॉयल्टी अगर आप लेंगे रॉयल्टी लेने के लिए तो शायद आपको अपनी इनिशियल फी कम करनी पड़ेगी तो अगर आपको सब लोग गाना 1000 रुपए मिलता है विदाउट रॉयल्टी तो आप फिर 500 लेंगे और फिर उसके बाद रॉयल्टी लेंगे नेचुरली तो रफी साहब और उनकी जो सेक्रेटरी थे जहीर भाई जो उनके ब्रदर इन लॉ भी थे उन्होंने कहा नहीं हमको जो मिलता है शुरू में वो ज्यादा ले लो बाद में मिलेगा नहीं मिलेगा क्या मालूम क्योंकि रॉयल्टी पर आपको तो मिलनी होती थी रिकॉर्ड कंपनी से बाद में ऑन सेल्स वो सालों बाद मिलती थी तो रफी साहब ने नहीं अग्री किया और रफी साहब क्योंकि सीनियर इतने बड़े नाम थे तो ये थोड़ा मतभेद का एक इश्यू दोनों में हो गया और रफी साहब ने कहा फिर हम मैं साथ में हम नहीं गाएंगे लता जी का मैं भी आपके साथ नहीं गाऊंगी तो ये 63 में जब हुआ तो म्यूजिक डायरेक्टर्स के लिए बहुत मुश्किल हुई क्योंकि तब तक ड्यूएट्स बहुत होते थे और फिर कई गाने जो जिनका जिक्र मैं नहीं करूंगा कि हिस्ट्री हो गई है जो डुएट इंटेंडेड थे वो फिर टैंडम्स बन गए मतलब कि मेल्स वर्जन अलग होता था और फीमेल वर्जन अलग होता था ताकि उनको साथ में ना गाना पड़े ऐसे कई गाने हैं जो ओरिजिनली डुएट्स थे लेकिन एनीवे अब वो तो हिस्ट्री हो गई है और फिर इस दौरान जो गाना रफी साहब के बगैर कोई नहीं गा सकता था जिसे म्यूजिक डायरेक्टर के परसेप्शन में उसमें लता जी को ना बुला के अलग जो फीमेल सिंगर्स ऑप्शंस उस वक्त थी वो ज्यादा उन्होंने ड्यूएट्स गाए और जो लता जी के लिए बहुत जरूरी गाना था वो ज्यादा अच्छा गा पाएंगी तो उनकी वजह से महेंद्र कपूर जी को बहुत चांसेस मिले उस वक्त मुकेश जी को नॉन राज कपूर में फिल्मों के बहुत चांसेस उस वक्त मिले मन्ना दे ने लता जी के साथ बहुत ड्यूएट्स उस वक्त गाए तो ये इसकी वजह ये थी कि दोनों ने साथ में नहीं गाया जब से पा लिया तुमको सब जहान मेरा है पर्वतों के पेड़ों पर शाम का बसेरा है पर्वतों के पेड़ों पर फिर बहुत जब लोगों को मुश्किल शुरू हुई क्योंकि उस वक्त म्यूजिक बहुत पॉपुलर होने लगा लेट 60s की बात है तो कई लोगों ने जाके उनको बहुत साल मनाने की कोशिश की प्लीज साथ में गाइए लेकिन जिद पे थे दोनों अपने अपनी जगह नंबर वन थे तो ये बात हो नहीं पाई मेरे को याद है एक इवेंट था एस डी बर्मन नाइट शनमुखानंद हॉल में 1967 और मदन जी उसको कंपेयर कर रहे थे क्योंकि मदन जी बर्मन दा के बहुत बड़े फैन ही नहीं थे उनको बहुत मानते थे मदन मोहन जी और नरगिस जी उस शो के कॉम्पेयर थे और उस शो में रफी साहब अपने सोलोस गा रहे थे बर्मंदा के गाने ऐसी नाइट्स बहुत कम होती थी शनमुखानंद हॉल चौको ब्लॉक फुल था मैं अपने पिताजी के साथ गया मैं 10 साल का था और लता जी अपने सोलोस गा रही थी मन्ना डे गा रहे थे मुकेश जी गा रहे थे तलत महमूद साहब गा रहे थे सारे अपने अपने सोलोस गा रहे थे और ज्यादातर सोलोस थे उस वक्त एक बार कंपेयर दोनों थे मदन जी और नरगिस जी उन्होंने फिर अनाउंस किया अब आपके लिए एक बहुत बड़ा सरप्राइज है और उस वक्त इंडस्ट्री के बहुत लोग भी वहां मौजूद थे शो में सिर्फ पब्लिक ने और एक साइड से लता जी आई दूसरे साइड से रफी साहब आए और दोनों स्टेज के बीच में आए आपको मालूम नहीं कि क्या ताली उस वक्त बजी है क्योंकि पूरी इंडस्ट्री 4 साल से इस मौके का इंतजार कर रही थी और फिर उन्होंने एक डुएट साथ में गाया दिल पुकारे आरे आरे जूल थीफ का जो अनाउंस हुआ कि 3-4 दिन पहले गाना रिकॉर्ड हुआ है आने वाली फिल्म में तो उन दोनों ने उस गाने को वहां गाया
तो इतना बड़ा मौका था उस वक्त। उसके बाद फिर एक के बाद एक लता जी रफी साहब के डुएट्स बहुत हर फिल्म में एटलीस्ट 3-4 डुएट होने लग गए, क्योंकि फिर देन इट स्टार्टेड अगेन। एक वक्त कुछ हालात इंडस्ट्री में उनके बारे में, लता भाई के साथ उनकी अनबन हो गई थी और वो दोनों इकट्ठा गा नहीं रहे थे, लेकिन कभी भी मैंने उनसे कभी एक लफ्ज भी नहीं सुना लता भाई की बुराई। उनके मन में कोई छल कपट नहीं था, बात बहुत कम कर। पहले मैं फैन था 84 में, और फिर मैं पुजारी बना 1999 में। रफी साहब का बिल्कुल पुजारी बनने को लगा, भाई ये कुछ इंसान तो है नहीं, ये फरिश्ते हैं और इनको सुनने के साथ पूजना बहुत जरूरी है। एक अंदर से एक आवाज आई। उसके बाद 1999 से मैं रफी साहब को पूजने लगा। रफी साहब के सबसे बड़े फैन जो है वो लक्ष्मीकांत और प्यारेलाल, पहली बात। दूसरी बात, उनके सबसे बड़े फैन जो हैं वो नाम लेता हूँ, आप लिखिए, किशोर कुमार, रफी साहब के बहुत बड़े फैन, मुकेश, समझिए आप, महेंद्र कपूर, और नाम निकालिए आप, मन्ना डे, हेमंत कुमार, जो भी हैं, सब हमेशा रफी साहब को इतना मानते थे, तो उनके फैन तो यही हैं, तो और हम किसकी बात करें। फलक पे जितने सितारे हैं वो भी शर्माए, ओ देने वाले मुझे इतनी जिंदगी दे दे, यही सजा है मेरी मौत ही ना आए मुझे, किसी को चैन मिले मुझको बेकली दे दे। 1975 में संजय गांधी अपने माँ के बहुत ही लाडले चाहते थे और वो फंड वगैरह इकट्ठा कर रहे थे अपने पार्टी के लिए, तो उन्होंने किशोर कुमार को कहा था कि मेरे शो में आके गाओ। तो किशोर ने कहा, देखिए मैं कलाकार आदमी हूँ, आर्टिस्ट हूँ, आप मेरा पेमेंट दीजिए, मैं आके गाऊँगा। तो उस पर चले गए, तुम मुझसे पेमेंट मांगते हो, उनको अभी सीधा करता हूँ। तो उसको बैन कर दिया, तो किशोर को बैन कर दिया, तो फिर डर के मारे प्रोड्यूसर कोई लेता नहीं था, रफी साहब को लेते थे। रफी साहब को कहते थे कि ये तो बहुत अच्छा मौका मिल गया आपको, क्योंकि उस वक्त किशोर उरूज पे थे। तो रफी साहब ने कहा कि नहीं, ये अच्छा नहीं है, मैं खुद जाऊंगा दिल्ली, संजय से बात करूंगा। दिल्ली गए, संजय से बात करी और क्या, तुमको 100 चाहिए, मैं तुमको 10 करके दूंगा, मगर इसके ऊपर से बैन हटा दो, इसके भी बीवी बच्चे हैं। उसके बाद आके पहला इन्होंने किया, अब्बा के साथ में रिकॉर्डिंग करी संजय गांधी के लिए फॉर दूरदर्शन आरोही प्रोग्राम। मधुबन मेरा दीकाना, चेहरे सा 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 नि द प म प द प ग म नि सा नि रि सा सा ज ग ग म म नि द सा। मधुबन मेरा दीकाना, चेहरे मधुबन मेरा दीकाना। कलकत्ता में नेताजी इंडोर स्टेडियम में शो था, तो ग्रीन रूम में सब आ गए फैंस। किशोर था आप रफी साहब बैठ, सब बैठे ऑटोग्राफ। तो किशोर बोलता, अरे मेरे से ऑटोग्राफ ले रहे हो दादू, संगीत तो उधर है, उनका ऑटोग्राफ लो। रफी साहब बहुत मेरे पिताजी से कुछ 4-5 साल पहले आए थे, ही वाज डेफिनेटली सीनियर, तो एक अलग ही रिस्पेक्ट था पिताजी को करते थे, और ये फ्रॉम बोथ द साइड्स दे वर ग्रेट। मैंने एक भी ऐसा शो नहीं देखा जिसमें किशोर दा ने रफी साहब को याद नहीं किया हो। हर शो में एक गाना, और वो भी पहले 5 गानों में कहते थे, अब मैं मेरे दोस्त, ये ही उनकी लाइंस होती थी, अब मैं आपके सामने मेरे दोस्त रफी साहब की याद में एक गाना पेश करता हूं। और गाना कौन सा था आपको याद है? मन रे तो काहे न धीर धरे। अब ये क्या गाना किशोर दा कैसे गाते थे? तो गाना रफी साहब का, लेकिन किशोर दा अपने अंदाज में, मन रे तो काहे न धीर धरे, ओ निर्मोही
मोहन जाने जिनका मोह करे मन रे तू काहे न धीर धरे। और ये पूरा गाना और इतना आंख बंद करके इतना कॉन्सेंट्रेट करके और ऑडियंस में पिन ड्रॉप साइलेंस होता था और हर शो में गाते थे। एवरी सिंगर रिस्पेक्टेड रवि साहब इन अ वेरी बिग वे, वेरी बिग वे। दे ऑल न्यू वेयर ही इज एंड वेयर दे आर, देयर इज नो डिनायबिलिटी ऑफ दैट। आराधना के बाद जब किशोर दा वाज ऑन द टॉप और थोड़ा बहुत रफी साहब का काम कम हुआ, प्रेस वालों ने लिख दिया मतलब ऑल सॉर्ट ऑफ थिंग्स अबाउट रफी साहब कि रफी फिनिश्ड, रफी गॉन, ही इज दिस एंड दैट, किशोर दा इज नंबर वन, किशोर दा इज दिस, किशोर दा दैट। तो किशोर दा ने एक स्टेटमेंट रिलीज करवाया था, प्लीज इस बकवास को बंद करो, मुझे अच्छा नहीं लग रहा ये, रफी साहब बहुत ग्रेट है, मैं उनकी इज्जत करता हूँ, ये जो कुछ आप लिख रहे हो मुझे अच्छा नहीं लग रहा, ये बंद करो। ये किशोर दा ने प्रेस में लिखवाया था। Somewhere around 75-76, Rafi Saab called up my father and said, यार बड़ा उदास हो गया मैं, तू आ मिलन। तो ही डैड टोल्ड आ मैं आना, तो डैड वेंट देयर एंड देयर वाज वन तबलची विद हिम ऑलवेज, गैनी यूज्ड टू स्टे इन आवर हाउस, ओनली ही वाज नो टू Rafi Saab सिंस हुसैन लाल भगत राम जी दौर से। आजो आजो आओ गैनी जी, आओ मिंदर आओ यार बैठो यार। ही वाज सिटिंग इन दी गार्डन ऑल अलोन। तो Rafi Saab कहते हैं रेडी को, मिंदर कमाल होगी यार। This is a very bitter part of our industry, which he mentioned that time to my father. कि यार वो producer जो पैर को हाथ लगाते थे, साला मुंह देख के निकल जाते हैं। They don't even recognize me. ये तो है भाई, बिना बैड सिंगर महेंद्र। So my father said, इस केस का मैं क्या जवाब दूँ आपको Rafi Saab? कहते if they can do it to you, they can do it to anybody. कहते मतलब कि अगर it's not whether you are good or bad, it is the type of people we are dealing with. So then khair my father is to pacify him in his own way and tell him ki nahi Rafi Saab aisa nahi, aisa ho jata hai. To chal yaar ek gana sunata hu, abhi Madan Mohan ji ka maine kiya record Machro, and my father is saying that song in that particular mood, in that particular time, in that sham ke waqt jo unke hall room mein maine suna, it is something that I couldn't express, and the song was hasse zakhm ka tum jo mil gaye ho. जो Rafi Saab की आवाज और जो म्यूजिक और जो कॉम्पोजिशन और जो दैट एंटायर थिंग वाज लाइक मैजिक। कहते इट वाज कहते ज्ञानी एंड मी तो वो चैट कराइंग लाइक चिल्ड्रन। उनके तो Rafi Saab भी रोना शुरू हो गए हमारे साथ। व्हाट ए सॉन्ग इट्स अ व्हाट अ वॉइस। तुम जो मिल गए हो तो ये लगता है कि जहां people are talking, okay, now he's over and out. He came with a bang. A film which was in the, not in the can, but delayed film called Leela Majnu. Yeah. And that song music was mind-blowing. Madan Mohan ji and his voice. Main tere dar pe aaya hoon, kuch karke jaunga ya, woh kitne saare gaane uske. And immediately after that was Amar Akbar Anthony. Parda hai, parda hai. Yeah. And after that was Hum Kisi Kam Nahi. So he just came and told, boss, I'm there. Manmohan Desai used to say, ki agar khuda ki awaaz hai, to Mohammed Rafi Saab ki awaaz hai. The coming back of Rafi Saab, I will credit two persons in this. One is Lakshmikant Karelan, and more than that is Mr. Manmohan Desai, the director. Yeah. He was the main person to bring back Rafi Saab into the market again in a very big way. I was there at the sitting when Lakshmikant ji was composing the song and Manmohan Desai was sitting there. Unki film chal rahi thi Dharmveer. To wo gaana chal raha shuru hua. To Lakshmi ji bole ye gaana hum Kishore Kumar se lete. Bole bilkul nahi yaar, bilkul nahi. Bole ye gaayenge hamare Rafi Mian gaayenge. Okay. लक्ष्मी जी ने कहा अच्छा लक्ष्मी यार थोड़ा सा गड़बड़ हो जाता है,
तो वो बोले वो गलत नहीं, गंदे से गंदा गाए मुझे चलेगा, मगर रफी साहब ही गाएंगे गाने पर। मुझे लगता है कि उस वक्त मनमोहन देसाई में कहीं भगवान की आवाज आ गई थी, बिकॉज ही हैड टू कम बैक एंड ही वाज अ मॉन्स्टर फॉर दैट। यस यस, आप इतना कैसे ओ मेरी महबूबा महबूबा महबूबा, तुझे जाना है तो जा, तेरी मर्जी मेरा क्या, पर देख तू जो रूट कर चली जाएगी, तेरे साथ ही मेरे मरने की खबर जाएगी। ओ मेरी महबूबा महबूबा महबूबा, तुझे जाना है तो जा, तेरी मर्जी मेरा क्या। देयर इज वन इंसिडेंट, दैट टाइम वी वर नॉट सो रिच, वी वर नॉट ऐसे सादे सुधे ऐसे गरीब मामला था। मैं आई वॉज अ ड्रॉइंग टीचर इन वन स्कूल, वो पगार भी बहुत कम था। मेरी मिसेज बॉम्बे टेलीफोन्स में काम करती थी, उनका एक टुकड़ा पगार ऐसा छोटा, यानी इट वॉज नॉट अ बिग सैलरी। तो उसी टाइम हमारे दिन बहुत अच्छी तरह नहीं चलती थी, हैंड टू माउथ ऐसे हमारे दिन चलते थे। तो मेरा एक लाल शर्ट शोल्डर से एक कमर तक अच्छा फटेला एक था, तो आई यूज टू टेल माई वाइफ टू स्टिच इट। माई वाइफ यूज टू से आई कैनॉट स्टिच इट बिकॉज इट इज सो ओल्ड, आई कैनॉट स्टिच इट, सो प्लीज डोंट इंसिस्ट मी और इट इज ऑफ नो यूज। देन आई यूज टू गेट एंग्री ऑन हर, बट शी यूज टू ट्राई इट, बट इट वॉज अ फेल्यूर, शी कुड नॉट डू इट। I said, let it be. If you cannot make it, let it be. Let anybody can say that or let anybody can comment on that. I don't care for that. I used to do like this. Aur woh shirt pehen kar main Rafi Saab ke ghar par gaya aur bila ke unki riyaz chalu ho gayi. Riyaz chalu hone ke baad mein unhone hall mein hame bulaya, hame sevaya diya, do glass hame hamare paas doodh ka diya और बोले आप यू टेक इट। एंड आफ्टर दैट ही केम नियर मी एंड ही टच्ड दैट टॉर्न शर्ट, मेरे कंधे पर ऐसा हाथ लगाए। व्हेन ही टच्ड मी आई वाज शॉक्ड, क्योंकि इतने बड़े आर्टिस्ट मेरे इनका हाथ मेरे शर्ट पर आ गया। तो देन आई बिकेम वेरी सैड। आई थॉट दैट इट इज नॉट गुड, सो दैट ही शुड, ही डिड नॉट से एनीथिंग। But in the evening, he sent one driver with one suitcase. और वो सूटकेस में 12 शर्ट, 12 पैंट्स, 12 सूट और 12 साड़ियाँ, भाभी की साड़ियाँ भर के दे दिया। ड्राइवर आ गया और बोले कि साहब ने आपको दिया है और ये चाबी ही दिया है। तो I said, okay, I took it inside, I opened that. When I opened that, I saw the shirt and pant and everything. I immediately phoned him and I said, sir, aapne bahut out of way gaye. To bole, nahi nahi, out of way nahi hai, bole, I don't want to tease you for your poverty. Aap garib hai, aisa hasne ka sawal to nahi aata hai. To mera friend, mere maafak aisa rubabdar hona chahiye. ये हिसाब से मैंने ये कपड़े भेज दिए। Tears came in my eyes. I cannot forget that moment. In the year 1978-79 में रफी साहब को 2 महीने के लिए विदेश जाना था कॉन्सर्ट टूर के लिए। लक्ष्मीकांत प्यारेलाल जी ने उनको अप्रोच किया कि भाई आप तो चले जाओगे, कई पिक्चर रिलीज पे हैं, वो तो अटक जाएगी। तो रफी साहब ने कहा कि भाई मैं आपके लिए कंटिन्यूसली गाने तैयार हूँ, आप रिकॉर्डिंग फिक्स कर लो। तो रफी साहब ने 5 गाने 19 घंटे में गाके लक्ष्मीकांत प्यारेलाल जी के 5 गाने रिकॉर्ड करके दिए। रिकॉर्डिंग शुरू हुई सुबह 9 बजे और नेक्स्ट डे अर्ली मॉर्निंग 5 बजे समाप्त हुई। मेरे ख्याल से ये वर्ल्ड रिकॉर्ड है कि एक गायक 5 गाने कंटिन्यूसली रिकॉर्ड करके ये रिकॉर्ड एस्टेब्लिश किया है। रफी साहब जब विदेश यात्रा पर गए प्रोग्राम्स के लिए,
घर वालों ने, जैसे हर एक के घर वाले होते हैं, अपनी अपनी फहरिस्त बना कर दे दी, हमको ये चाहिए हमको ये। उस समय विदेशी सामान के बारे में बहुत ज़्यादा लोगों में एक उतावलापन रहता था कि हमारे पास हो, तो सबकी फहरिस्त ले ली, सब कर लिया। रफ़ी साहब चले गए कार्यक्रम देने, कार्यक्रम देकर जब वापस आए तो खाली हाथ। तो सब लोगों ने पूछा कि हमारे सामान का क्या हुआ, हमने जो आपको फहरिस्त दी थी उसका क्या हुआ। तो रफ़ी साहब बोले, भाई मैं तो कुछ नहीं लाया। सब घर में जरा सा मन मुटाव सा थोड़े दिन सबके मुंह बने रहे कि हमने सामान मंगाया, रफ़ी साहब विदेश गए और कुछ लाए नहीं, चॉकलेट के अलावा वो कुछ नहीं लाए। थोड़े दिन के बाद विदेश से एक संदेश आया कि आपने गरीबों के इलाज के लिए जो मशीनें बुक की थी वो अब भेजी जा रही हैं, उसके कागजात हम भेज रहे हैं, आप वहाँ उनको रिसीव कर लीजिए और फिर जहाँ देना वहाँ दे दीजिए। तब लोगों को ये मालूम पड़ा कि रफ़ी साहब ने जितने कार्यक्रमों से धन कमाया था वो गरीबों के इलाज के लिए उन्होंने मशीनें खरीद कर दान दे दी थी यहाँ के अस्पतालों के लिए। और ये चीज़ मुझे कन्फर्म की कुछ डॉक्टर्स ने, इंग्लैंड में डॉक्टर हीमा दाधीच और डॉक्टर विनोद दाधीच हैं, और इंग्लैंड में ही डॉक्टर आभा ओझा और डॉक्टर हेमंत ओझा, इन चारों ने इस बात को कन्फर्म किया कि हाँ उन्हें मालूम है, क्योंकि वो जितने भी हिंदुस्तान से कलाकार संगीत के विशेष रूप से इंग्लैंड गए हैं, ये लोग हर एक कलाकार से मिले ही नहीं हैं बल्कि अपने घर भी लाए हैं, कार्यक्रम भी रखे हैं, तो उन्हें इसकी जानकारी थी, उन्होंने इस चीज़ को कन्फर्म किया। Believe me, there are so many family after my father expired, they came to us when my mom was alive. कहते थे कि अपना रफ़ी साहब ने ये किया, रफ़ी साहब ने मेरे लिए वो किया, mom did not know anything about it. Well, I remember first anybody, any musician got a first chance. तो उनकी एक खास खूबी थी कि हर बजट की पिक्चर का वो गाना वो गा देते, हर बजट में गा देते थे और किसी को निराश नहीं करते थे, किसी को बच्चों को कि कोई अफोर्ड कर सकता है कि नहीं, उनका बजट अफोर्ड कर सकता है कि नहीं, नो सबको ये गा देते, बड़ी खुशी थी। बात हमेशा ये करनी होती थी कि कहीं कम पैसा मिला है कहीं ज़्यादा मिला है। छेड़ मेरे हमराही गीत कोई ऐसा, छेड़ मेरे हमराही गीत कोई ऐसा, उम्र भर हम जिसे गुनगुनाते रहे। I was arranging songs at that time. I was arranging a song, and that musician told me, "I want Rafi Saab to sing this song." What's that? That friend of mine. He said, "I want Rafi Saab one song from him. Please see if you can get him." I said, "I'll try and talk to him." So I called Zaheer. I said, "Zaheer bhai, ek gana karna hai Saab ka." Used to call him Saab. Nobody called him Rafi Saab. Used to call him Saab. I said, "Kya hai?" So bole, "Humara Zaheer bhai kya lenge paise ka?" तो वो फोन में था, बोले 15,000 रुपये लेंगे। तो आई टोल्ड माय बाबा 15,000 मांग रहे थे, बोले 11,000 कुछ की वजह से इतने तो पैसे नहीं मेरे पास। मैंने कहा उनके घर चलते हैं, इस स्टेन बैंडर दैट लास्ट हाउस वी वेंट देयर। तो फिर जहीर भाई फिर मिले, तो जहीर भाई बोले काम करके तो 12,000 कर ले चल। बोले नहीं यार जहीर भाई इतने पैसे नहीं है उसके पास, तो तू साहब से बात कर ले। सी पहले के तब कैसे थे वो, हालांकि हमको निकाल सकता था जहीर भाई, हमारे दोस्त है वैसे नए मिलते बैठ रहे आपसे गाना लेना चाहते हैं, तो जहीर भाई ने 12,000 कहा है,
कुछ पैसे नहीं है सब ठीक है तो कहा है मुझे साहब कम है मेरे हिसाब से मैं वो नहीं कह रहा हूँ कि ठीक है गलत है या अच्छा है उसके पास पैसे नहीं है अच्छा कितना देना चाहते हो मैंने बोला बोल भाई तुम क्या देना मेरे दोस्त ने कहा साहब मैं आपको 2000 रुपये दूंगा हाँ तो मैं तो डर गया जैसा उसने 2000 रुपये कहा था मैं तो डर गया मतलब अभी गाली पड़ने वाली है चलो भैया बाहर चलो कहीं और दुकान लगाओ बोलेगी अच्छा ठीक है कोई बात नहीं अच्छा ठीक है कोई बात नहीं हारमोनियम मंगा दिया हारमोनियम मंगा लिया बोले मुझे गाना याद करा दो चलो और कब करेंगे जब आप बताओ 4-5 दिन के डेट तो गाना खत्म हुआ गाना खत्म होने के बाद आई वेंट टू ड्रॉपिंग ऐसे देखिए राइट छोड़ के आई वेंट टू लेफ्ट मतलब साहब एक मुझे बात बताइए नहीं मैंने 15,000 कहा फिर 12,000 कहा उस मुझे आपको 2,000 कहा अगर मेरे से इंसान बोल ठीक है यार तो पैसे मत दे चल मैं तेरा गाना गा के जाता हूँ आए मगर आपने 2,000 क्यों लिए मुझे इसका जवाब दिया तो मैंने कहा बोले मेरे को ऐसा है कि मैंने अपना काम का पैसे दे दिए मेरे उस आदमी के सर पे कोई मेरा कर्जा नहीं है अभी आई हैव नॉट ऑब्लाइज्ड हिम आई हैव टेकन द प्राइस व्हाट आई हैव टेकन तो मैंने उनके ऊपर कोई मेहरबानी नहीं की मेरा कोई कर्जा नहीं है उनके ऊपर इज फ्री मैन मैं अपने पैसे ले चुका हूँ खत्म मैंने एक फिल्म प्रोड्यूस की थी जो इंडस्ट्री की सबसे बड़ी फ्लॉप थी और सबसे महंगी फिल्म एंड दैट फिल्म टुक मी बैक बाय 20 इयर्स उस फिल्म का नाम था दीदारे यार उसके मेकिंग में 4 साल लगे थे तो ऋषि कपूर और मैं दोनों उसकी फिल्म में थे तो पहला गाना रफ़ी साहब ने रिकॉर्ड किया था जब पिक्चर स्टार्ट हुई थी और 3-4 साल के बाद जब लास्ट शेड्यूल था उस तब एक गाना रिकॉर्ड हुआ किशोर दादा का और रफ़ी साहब का अभी आई एम एक्सप्रेसिंग द नंबर्स बिकॉज प्लीज पार्डन मी इफ आई एम डन डूइंग एनीथिंग रॉन्ग बट अनलेस आई एक्सप्रेस द नंबर्स आप लोगों को बात समझ में नहीं आई तो अब्दुल किशोर दादा का सेक्रेटरी कुछ था तो उन्होंने पैसे पूछे तो आई थिंक ही वॉज टेकिंग 20,000 रुपीज तो उनको 20,000 दिए तो सबको पेमेंट हो गई ऐसे मैं को मालूम पड़ा तो जैसे मैं घर गया पाली हिल पे रहता था बांद्रा में महबूब स्टूडियो में रिकॉर्डिंग रफ़ी साहब के ब्रदर इन लॉ उनके सेक्रेटरी थे वो घर पे आए और उन्होंने बोला रफ़ी साहब से बात करिए आप तो मैंने फ़ोन उठाया बात किया तो मेरे से पंजाबी में बात करते थे बोले जीते तेरे को कोई पैसे ज़्यादा हो गए लेकिन क्या हुआ बोले ये इतने पैसे क्यों दिए मेरे को कितने पैसे दिए बोले तूने 20,000 दिए तू मैंने 20,000 देते क्यों बोले पहला गाना रिकॉर्ड किया था तब 4 दिए थे और ये 20 क्यों दे रहा है तो वो जो आए थे ब्रदर इन लॉ वो 16,000 रुपये लेके आए थे तो दिस वॉज हिज कैरेक्टर मेरी लास्ट मुलाकात हुई थी रफी साहब के इंतकाल से बिल्कुल 1 हफ्ता पहले सुबह 7 बजे वो आए गाड़ी का हॉर्न बजा रहे थे तो मैं उठ के बाहर गया कहने लगे बेटा वो कोई वॉचमैन को बुलाना जरा उन्होंने क्यों अंकल खैरियत बोले बेटा मैं गाड़ी में वो रखी हुई चटाइयाँ रखी हैं जानामाज 100 जानामाज लेके आया हूँ बोले डांडा में एक मस्जिद है टीन की बनी हुई है टुकड़ा जैसी वहाँ तराबी लोग पढ़ते हैं तो कागज़ बिछा के बोले वहाँ ये दे देना मगर भूलना मत कि मैंने दिए आज कल में ढल गया दिन हुआ तमाम तू भी सो जा सो गई रंग भरी शाम रफी साहब की तबीयत जनवरी से ही ठीक नहीं थी 1980 जैन में हम लोग गए थे दुर्गापुर तभी उनको एक माइल्ड अटैक मेरे ख्याल से आया था तो ये दुर्गापुर की बात है ये मिथुन चक्रवर्ती जी का शो था आई थिंक ही वाज टॉर्चर टू देम ही वाज नॉट नॉट हैप्पी इन दैट जितना मैंने उनको देखा है अंदर से बहुत ये महलों ये तख्तों ये ताजों की दुनिया ये इंसान के दुश्मन समाजों की दुनिया ये दौलत के भूखे रवाजों की दुनिया
ये दुनिया अगर मिल भी जाए तो क्या है। तो दत्ता जी के घर से मुझे 10:25 के अंदर फोन आया था, छोटे गुलाम अली मेरे घर में बैठे हुए थे और फोन उन्होंने उठाया। वहां से मीना मुझे फोन किया था, मीना ताई ने, इनकी छोटी बहन दत्ता जी की, तो मीना ताई का फोन आया था, गुलाम अली लिया और वो इधर से बोले प्यारे भाई या अल्लाह कुछ बोलना नहीं। About 2:30 in the night, I got a phone from one of the patients. Suna, I said, Rafi Saab ka koi problem ho. I knew he was in hospital. So immediately I called Baji. Baji means Rafi Baji, used to call her Baji. So Baji, when I Suna, that she started crying, so I knew that he's gone. So I said, hold on, I'm just coming there. And this next Guru Nanak Park, close by. So within 5-10 minutes, I reached there. I called Bhupi, Bhupinder Singh, and Uttam Singh. They were very close. रात को गाड़ी निकाली मैंने, मैंने भूपेंद्र जी को लिया, हमारे बड़े भाई, हमारे दोस्त रफी साहब को, उनको बहुत प्यार करते थे, राम जी हैं जो हमारे मेरे असिस्टेंट हैं, हम तीनों उनके घर पहुंचे तो पता चला जी कि बॉडी जो है बॉम्बे हॉस्पिटल में है। बॉम्बे हॉस्पिटल गए, सुबह जाके वहाँ से हॉस्पिटल लेके आए। वहाँ पे एक इनके बहुत खास म्यूजिशियन थे, मिस्टर लेजली करके, जो बहुत बड़े ड्रमर थे उस टाइम पे, उन्होंने इनकी बॉडी जो है बॉम्बे हॉस्पिटल में संभाल के रखी थी, क्योंकि उसका मॉर्ग खराब चुका था, उसमें वो नहीं था। तो उसने, उन्होंने रात को वहां से कहीं से बंदोबस्त करके बर्फ की जो लादियां होती हैं, बर्फ की जो बड़े बड़े ईंटें होती हैं उनके ऊपर इनकी बॉडी पड़ी हुई थी जब हम सुबह लेने गए। आज भी अगर उनका रिकॉर्ड निकाला जाए तो भूपेंद्र जी के साइन है वहां पे, उन्होंने कहा था कि मैं इनका भाई हूँ। अभी कहाँ भूपेंद्र सिंह और कहाँ मोहम्मद रफी, लेकिन वहां पे साइन है, लेकिन उनको पता था देने वाले को कि यह कौन है। तब उनको वहां पे छुड़वाया, फिर एम्बुलेंस बुलाई, उनको चादर से लपेटा, तो हम लोग फिर वहां से लेके आए। फिर हम लोग महबूब स्टूडियो लेके गए जी, हमने ट्रक हायर किया, महबूब स्टूडियो लेके गए, ट्रक पूरा धोया हम चारों ने, वहाँ पे जो एक दो लोग थे उन्होंने भी ठग दिया। फिर हमने कुछ सब लोगों ने मिलके कुछ 150-200 मीटर कपड़ा खरीदा, उस कपड़े से पूरा वो ट्रक जो है वो सजाया, फूल लिए फूल सजाया। फिर वो जो उनकी अर्थी थी वो तो अर्थी तो घर चली, घर पहुंच गई थी। फिर हम वो ट्रक जब आए उनके घर गए, घर से उनकी अर्थी निकली साहब के घर गई, तो वहां जाके मैंने देखा कि वो जो गेट हमेशा बंद रहता था वो पूरी तरह से खुला हुआ है और सारे इतने सारे लोग हैं, बड़े बड़े स्टार्स भी वहीं खड़े हैं और मामूली जो ऑर्डिनरी लोग वो लोग भी वहीं खड़े हैं और हर कोई दुखी है। कोई उस समय किसी स्टार को नहीं देख रहा था, जबकि किसी के स्टार की डेथ होती तो लोग स्टार को देखने के लिए वहां ज्यादा आते, मरने वाले की उनको कोई फिक्र नहीं रहती। जब आपकी मैयत पर लोग कैसे आते हैं उससे आपकी पॉपुलरिटी, उससे आपका प्यार पता चलता है। तो इनके जनाजे में हजारों लाखों की गिनती थी, लोग ऐसे उम्र पड़े थे जैसे कि मैं तो इसे हम कुछ कहें उनके बारे में ये जनाजा ही बता देगा सब कुछ कि वो क्या थे। आपको मालूम है रास्ते पर ट्रक रोकी थी, लोगों ने खड़ा करवा दिए थे बीच में। सुनील दत्त उतर के गए ट्रक से, बोले कि भाई हट जाओ भाई ले जाने दो जनाजा। बोले कि भाई देखिए हम लोग आप लोग को देखने के लिए नहीं आए हैं, हीरो वगैरह को देखने नहीं आए, अब हाजी मोहम्मद रफी को बांधा देने खड़ा है। तो फिर सुनील दत्त ने कहा कि भाई ऐसी बात है तो उनको भी उतारा गया, ये सब बांधा दे के लेके गए। बोले हम लोग रात से यहाँ खड़े हुए हैं और बोले आदि इतनी बारिश थी, बांद्रा मस्जिद में इनके जनाजे की नमाज हुई, अंदर मैं नहीं जा पाया। गांधी के इंतकाल के बाद गांधी जी की अर्थी निकली तो एक रवि साहब की निकली, इतने लोग इतना हजूम एक मैयत पे इकट्ठे नहीं हुए, जो शुभ माना जाता है उस दिन बरसात भी हुई। लोग ऊपर से फूल बरसा रहे थे, जहां से रफी साहब के अर्थी जा रही थी वहां से हर रास्ते हर लोग फ्लैट मतलब मकान के ऊपर से फ्लैट के ऊपर से
सब लोग ऐसे बारिश कर रहे थे मतलब फूलों की। तो जब उनकी बॉडी ट्रक में लेके गया तो ट्रक में मेरे को भी ट्रक में बैठाया और उसने बोला साहब आप मंदिर का है अब यहाँ कोने पे खड़ा कर भगवान इनके आप अपने भगवान की तरफ से प्रे करिए। तो उसने मेरे गीता उतर नहीं लाया नहीं था तो एक मौला साहब थे वो कुरान लेके था एक कोने पे, एक सरदार जी एक कोने पे था और एक मैं इस कोने पे था और एक क्रिश्चियन जुबिस्की जो एक्टर था ना वो क्रिश्चियन था वो एक जगह बाइबल लेके खड़ा था। मैं माला में जप कर रहा था। ये हम लोग को प्रोसेसन वहाँ से मस्जिद से लेके बांद्रा मस्जिद से लेके सांता क्रूज जो क्रिमेशन है वहाँ पर लेके आए। फिर बारिश शुरू हो गया उस टाइम समझना। मैं ट्रक से देख रहा पूरी जितने दूर तक आगे और पीछे नज़र आता है सिर्फ लोगों से भरा हुआ। ट्रक के ऊपर से वही देख रहा था लोगों से भरा हुआ। वो सीन ऐसा लग रहा था कोई जिंदा संत जा रहे हैं और उनको दर्शन करने के लिए इतने लोग खड़े। ये मेरे हिसाब से जो मैं सोचा। कब्रिस्तान में कोई 40 आदमी साथ में गया तो जन्नत का हकदार होता है। हमारे ऐसे होते 40 आदमी भी साथ में गया कांदा देखे तो जन्नत का हकदार होता है लेकिन इसमें तो कई हजार आदमी थे। I was looking at that coffin जो मिलते तो one thing I want to tell you that body was inside वो जो लकड़ी की बॉक्स होती है बॉक्स अंदर but I was seeing his face I was not knowing what happened कैसा चमत्कार जैसा होता है miracle ऐसा और बहुत लोग रोते थे। I was also crying like anything। कब्रिस्तान की दीवार गिर गई थी लोग चढ़ के जा रहे थे उस पर वो कांच लगे थे दीवार पे हाथ कट गए लोगों को परवाह नहीं फान फान के जा रहे थे रफी साहब को हमको मट्टी देना हम लोग मुस्लिम होता है कि मुट्ठी भर रात देते। कर चले हम फिदा जानो तन साथियों अब तुम्हारे हवाले वतन साथियों। मैं तो क्या आपको ताज्जुब होगा कि लता जी और आशा जी भी बहुत दुखी हुई क्योंकि इनके उनके कलीग है ना और अगर वो दुखी हुए हैं तो इसका मतलब है सच में भारतीय संगीत को बहुत नुकसान हुआ स्पेशली फिल्मी संगीत को। मैं समझती हूँ कि उनके जाने से हमारे फिल्म इंडस्ट्री की बहुत बड़ी हानि हुई है और एक संगीत का युग आज खत्म हुआ है। हमारे बाद इस महफिल में अफसाने बयां होंगे बहारें हमको ढूंढेंगी न जाने हम कहाँ होंगे। फिल्म का जो म्यूजिक है उसका एक स्तून जो है स्तून मैंने उसका एक स्पोर्ट जिसपे मकान खड़ा होता है वो एक गिर गया। 31 जुलाई की वो रात थी फलक रो पड़ा ऐसी बरसात थी गमगीन सारी ये कायनात थी आवाज आई कि वो था वली मोहम्मद रफी। नौशाद साहब को 10-15 दिन तक उन्होंने खामोशी अख्तियार कर ली थी। किसी को इंटरव्यू नहीं देते थे किसी से मिलते नहीं थे अकेले चुपचाप बैठे रहते थे। 15-20 दिन के बाद फिर जब उन्होंने अपनी ये खामोशी या चुप्पी तोड़ी तो उन्होंने फिर अपने अजीज दोस्त और एक अजीम गुलूकार यानी सिंगर मोहम्मद रफी साहब के खो जाने के गम में तो इस तरह से अपने यानी ख्यालों का इजहार किया। उन्होंने कहा था कि कहता है कोई दिल गया दिलबर चला गया साहिल पुकारता है समंदर चला गया लेकिन जो बात सच है वो कहता नहीं कोई दुनिया से मौसीकी का पैगंबर चला गया। बना देंगे तो गवाएंगे किस गाना गाएगा तुम अब मेरे गाने होते थे ज्यादातर रफी साहब स्टाइल। टिल टुडे ऑल आवर सिंगर्स ट्राई एंड इमिटेट आई यूज द वर्ड ट्राई They're nowhere close to him also. And I don't think they are aware of it themselves that they are nowhere close to him. The genius of Mohammed Rafi cannot be repeated. वो चमत्कार था वो दाता ने एक चमत्कार बना के पृथ्वी पर भेजा था कि जाइए इस पृथ्वी का थोड़ा उद्धार कीजिए। रफी साहब के गाने हम सुन सके
मतलब ये कहते ना कि हम अपने माँ बाप के बारे में कहते हैं कि उनका खून दौड़ रहा है, तो वी फील फॉर्चुनेट और ब्लेस्ड। तो मैं ये समझूंगा इस युग में जन्म लिया जहाँ रफ़ी साहब के गाने कानों के जरिए यहाँ मेरे दिल तक गए, तो मेरे ख्याल से जो अच्छाइयाँ अगर मेरे गाने में आई होंगी तो दैट्स बिकॉज आई हैव लिसन टू रफ़ी साहब। कभी कभी खुदा ताला कुछ ऐसी चीजों को हमारे सामने लाके खड़ा कर देता है ताकि हम सुने और देखें और खुदा ताला हमको बताए कि देखो मैं ये भी कर सकता हूं और ये भी मैं क्रिएट कर सकता हूं, और हमको एक थोड़ा सा मजा चिखाते हैं ऑफ हिज ग्रेटनेस। ही डिड दैट थ्रू रफी साहब्स वॉइस। रफी साहब इज माय my love. These are karishmas that happen once in a lifetime, once in a billion years. You know, people, billion years that they come to live within with us. पता नहीं किस कम वक्त की नजर लग गई उन्हें जो इतने जल्दी चले गए। आज भी हम मिस करते हैं। Really, I really miss him a lot. We'll be celebrating that. Tribute तो उनको दिया जाता है जो नहीं रहे। ये तो जब तक चांद तारे आसमान पृथ्वी जब तक रहेगी तब तक रफी साहब की आवाज जो है वो हमारे अंदर जो धड़क रही है वो तो हमारे अंदर जिंदा है। उनकी यादों के खिलौने बारहा, उनकी यादों के खिलौने बारहा, हाथ से टपके तो टूटे नहीं। तो मैं रफी साहब से ना भी है यही अर्ज करता हूँ कि आप याद के thank you.